Thank you very much, all of you, for joining. Today, we are having Ramsha Hashmi with us. Ramsha is a seasoned digital marketer, and she has worked with a lot of organizations. Currently, she's working with Sehat Kahani, if I'm not wrong. And she works with digital media marketing, their strategies, and how to use this marketing for organizational, communication and all. So Ramsha, I would start with your session. Okay. Assalamu alaikum, everyone. Thank you for joining in. I will keep this session bilingual so that there's no language ka barrier na ho for anyone. Also, thank you, Power, for introducing me. My name is Ramsha Hashmi, and yes, I work for Sehat Kahani. Sehat Kahani is a health tech startup, and I lead digital marketing there, digital marketing and strategies. Also, towards a background, mein dena chahungi ke I am also a Facebook official trainer. I'm also a lead trainer for Facebook She Means Business and We Think Digital program. And it's been 6 years that I am practicing digital marketing in Pakistan. And now, alhamdulillah, it's been like 2 years that I am also doing it for international clients as well. So digital marketing in Pakistan is always, and it will remain for 2-3 years more. It will confuse people that how digital marketing is different from conventional marketing. I hope everyone can hear me, Khawar. Am I audible? So that I yes, we can hear you. Yeah. Okay. So yes. Yes, we can hear you. We can hear you fine. Yeah, you are. So digital marketing jo hai wo abhi still in Pakistan and a quite few more countries, it is very difficult to understand ki conventional marketing se digital marketing kis tarah different hai aur kis tarah effective hai. Thankfully lockdown, main thankfully isliye kahungi kyunki kuch logon ke liye lockdown aur quarantine jo hai wo bahut physically aur health wise jo hai wo challenging hai. But agar main digital marketing ke perspective se dekhu to it's a boom of digital marketing and people have started accepting online presence and digital and marketing presence, digital presence in Pakistan. And people are certainly getting ke how it is very effective for their business to enter into digital and how to get benefits from digital marketing. To jab mujhe Khawar ne bola ki I have to do this, so I said I would love to do and help all the startups and everyone around the world who is listening to me right now and who will listen to me after, because it is a recorded session. So so here I go, and I'll start with advanced digital marketing. So basically main chota sa ek intro hota hai hamesha digital marketing ka, aur ye thoda sa conventional hai to padna padega ki digital marketing hai kya. So digital marketing jo hai wo all in all is quite similar with conventional marketing as well. It's just it's online. Sometimes it's offline as well, because obviously offline मैं इसको इसलिए भी कहूँगी क्योंकि word of mouth भी create होता है. जब हम offline होते हैं तो हम लोगों से ये भी कहते हैं कि please हमारा Facebook page join करिएगा, Instagram को मेरे follow करिएगा. Offline और online दोनों हम अपनी digital presence को market कर रहे होते हैं all in all. And here I've put in Neil Patel as well. So basically हमारे लिए अभी तक भी Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, Pinterest and Google यही कुछ मीडियम्स हैं जो हम लोगों ने अभी तक एक्सप्लोर करे हैं. एंड अ लॉट ऑफ पीपल लाइक मी वुड हैव बीन एक्सप्लोरिंग एंड विल एक्सप्लोर मोर मीडियम्स एज वेल. बट फॉर नाउ सो व्हाई डिजिटल मार्केटिंग इज यूज्ड, आई हैव कंबाइन अ स्लाइड सो दैट वी कैन सम अप दिस सेशन. तो बहुत ज्यादा मिक्सअप ना हो ये सेशन, तो मैंने कुछ स्लाइड्स के अंदर इसको डिजिटल मार्केटिंग को, डिजिटल मार्केटिंग के गोल्स को और डिजिटल मार्केटिंग के एडवांस टूल्स को जो है वो कंबाइन किया है. और मैंने ट्राई किया है कि मैं एक प्रेजेंटेशन के अंदर इसको लोगों को बता सकूं और समझा सकूं डिजिटल मार्केटिंग, जो कि इट्स बिन आई डोंट नो इट्स बिन लाइक इयर्स मैं समझाती रहती हूँ. कुछ लोग समझ भी जाते हैं और कुछ क्लाइंट्स ऐसे होते हैं या कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको कुछ चीज़ें प्रैक्टिकल करके भी बतानी पड़ती हैं. तो फॉर मी मेरे लिए डिजिटल ट्रेंड्स, मैं हमेशा लोगों को कहती हूँ कि कोई भी ट्रेंड आए आपको अपने ब्रांड को उस ट्रेंड से यू शुड हैव दीज ब्रेन्स टू यू नो कंबाइन द ट्रेंड विद योर मार्केटिंग एज वेल. अब मैं अगर सेहत कहानी की बात करूँ तो मैं थोड़ा सा इसका हवाला इसलिए देना चाहूँगी कि जब वर्ल्ड कप हुआ था लास्ट ईयर, तो हम लोगों ने सेहत कहानी के ऊपर एक पूरी कैंपेन करी थी और उसको हमने कहा था एक खेल है सेहत का.
और जब मैंने वो कैंपेन लॉन्च करी थी तो बहुत सारे लोग जो कि अराउंड मेरे थे ऑफिस के अंदर, एंड दे वर लाइक कि हेल्थ केयर और वर्ल्ड कप को हम किस तरह मैच करेंगे. तो उसमें हमने ये करा था कि हमने जो जितने भी वर्ल्ड कप के अंदर ऐसे ऑ मोमेंट्स थे या मीम मोमेंट्स थे, उन सबको हेल्थ केयर से कंबाइन करा था. सच एज सरफराज की यौन को जो है हमने इस तरह किया था कि यौन, ज्यादा यौन करना भी एक हेल्थ केयर, एक हेल्थ हैजर्ड है और आपको डॉक्टर को दिखाना लाजमी हो सकता है अगर आप ज्यादा यौन करें, और ऐसे मोमेंट्स में यौन करें जो कि अनएक्सपेक्टेड हो. प्लस ऑल्सो हमने कुछ ऐसे मोमेंट्स को भी वहां पे कंबाइन किया था जहां लोग प्ले कार्ड्स लेकर खड़े थे और उन प्ले कार्ड से उनकी अपनी मेंटल हेल्थ या उनकी उनकी उनका ब्रेन रिफ्लेक्ट हो रहा था. तो हमने उनको बताया कि व्हाई नॉट यू कमिंग आउट विद अ प्ले कार्ड एंड यू आर नॉट गोइंग टू अ डॉक्टर और ए थेरेपिस्ट एंड डूइंग अ सेशन. सो बेसिकली इट्स ऑल इन योर हेड. अभी एक एक बर्गर किंग की बहुत एक बड़ी जबरदस्त कैंपेन आई थी जिसके अंदर उन्होंने मोल्डी बर्गर दिखाया था. तो उधर हमने हेल्थ केयर को इस तरह कनेक्ट किया कि हमने उनको ये बोला कि जब आप मोल्डी बर्गर खाएंगे तो पेट में तो लाजमी दर्द होगा, तो आप डॉक्टर को दिखाएंगे. सो बेसिकली ऑल इन ऑल डिजिटल मार्केटिंग, फॉलोइंग कैंपेन्स एंड फॉलोइंग द ट्रेंड्स इज अबाउट गेटिंग टू नो योर ब्रांड एंड हाउ टू प्लग इन पॉजिटिवली योर ब्रांड. आई वुड से कि कुछ लोग नेगेटिवली भी प्लग इन करके नेगेटिव मार्केटिंग से भी पब्लिसिटी लेने की कोशिश करते हैं, बट दैट्स नॉट लॉन्ग टर्म. फॉर मी दैट इज नॉट लॉन्ग टर्म. इफ यू सी अभी मल्टीफॉर्म और डायमंड सुप्रीम की एक वॉर हुई थी, उसके अंदर भी कंबाइंड हेल्थ न्यूमरस पोस्ट जिनको हमने ट्रेंड में कॉल किया. सो बेसिकली when you get a Twitter trend or a trend which is trending on social media, you need to see how your brand will work with that trend. अभी जैसे कि quarantine के अंदर bingo जो है वो बहुत ज़्यादा famous हुआ हुआ है on Instagram. You can see how your startup or your idea can, you can reflect that into a bingo and you can give those to an influencer, your friends, and they can circulate around the digital platform. So starting with the goals of digital marketing, let's start. तो पहला गोल तो है ही हमारा मार्केटिंग, कि किस तरह हम अपने ब्रांड को मार्केट करें डिजिटल के ऊपर. दूसरा गोल जो है वो होता है हमारा एडवर्टाइजिंग, कि किस तरह हम अपनी प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट्स डालें और वो इतनी इतनी कैची हो या वो इतनी इंटरेस्टिंग हो कि उससे फिर हम अपना थर्ड गोल अचीव करें जो कि थर्ड गोल है हमारा सेल्स. बहुत सारे डिजिटल मार्केटर्स जिनके साथ आप बैठेंगे तो वो ये बात बोलते हैं कि डिजिटल मार्केटिंग डिजिटल सेल्स बहुत डिफरेंट है, बट इवेंचुअली कोई भी क्लाइंट होता है या कोई भी स्टार्टअप होता है या कोई भी ब्रांड होता है, उसका इवेंचुअल गोल यही होता है कि उसकी प्रोडक्ट या उसका कॉज या उसका वर्ड सेल करे या लोग उसको यूज करें, इफ इट्स अ सर्विस और या इफ इट्स अ प्रोडक्ट तो वो लोग खरीदें एंड देन इस्तेमाल करें एंड देन उसके बारे में बात करें एंड देन यू कैन यू नो प्रोड्यूस योर रिटर्निंग कस्टमर्स एंड योर कस्टमर्स. The fourth goal would be branding, how we will plug in our brand on social media so that it remains in your mind, such as good as Kareem, that they have used their conventional marketing and digital marketing so effectively that it all the slogans and all the campaigns are in your head. If you don't see them on billboards even, then you'll go and see and you'll find some billboards and see ki ye billboard pe aaya hai ya nahi aaya. अक्सर ऐसा होता है कि करीम का एक SMS आता है, यू गो टू सोशल मीडिया एंड सी के किस तरीके से जो है वो सोशल मीडिया पे कर रहा है. सेकंड इज सपोर्ट. बहुत सारे लोग जो हैं वो सपोर्ट को सीरियसली नहीं लेते. सपोर्ट को मैं इस तरह डिफाइन करना चाहूंगी, सपोर्ट मींस योर CRM एंड हाउ यू आर गेटिंग इन्वॉल्व विद योर कस्टमर्स, योर क्लाइंट्स एंड योर सर्विस टेकर्स. बहुत सारे लोग अपनी ब्रांड लॉन्च कर देते हैं और बहुत सारे स्टार्टअप भी अपनी ब्रांड लॉन्च कर देते हैं या कोई ब्रांड अपनी प्रोडक्ट लॉन्च कर देता है एंड देन दे डोंट रियलाइज के ऑडियंस का उसके ऊपर क्या फीडबैक है, ऑडियंस किस तरह उसे रिफ्लेक्ट कर रही है. प्लस ऑल्सो इफ यू सी बहुत सारे ऐसे पेजेस होते हैं जिनके पास आप उनकी बहुत ब्यूटिफुल सी पोस्ट होती है, बहुत इंटरेस्टिंग सी पोस्ट होती है एंड यू सी दैट comments under that post are never answered, or if they are answered, the answers are yes, no, and nothing more than that. But if you see there are a lot many pages who are managed by agencies and in-house digital marketing digital marketeers, that they
they thoroughly believe in giving support to their clients as well and their customers as well, and they interact with them. They ask questions. They generate questions such as abhi Rehmat Shirin apni ek campaign nikali thi sabka cake katega. Uske andar jitne bhi comments aa rahe the, I was so surprised and it was very interesting to see that us post ke niche Rehmat Shirin's team they commented so much and they followed the threads trend so much themselves that they started posting memes under the comments and people started talking about their product. So it's not just about ki mera ek idea tha, bahut interesting tha, maine banaya, maine uski post bahut achhi banwai ya banayi ya us trend ko follow kiya, but by the end mera kaam sirf ye tha ki maine post kar diya uske ya maine usko ad laga ke distribute kar diya, but fir uske baad maine nahi dekha ki maine usko support se kis tarah jo hai wo उसको बैक एंड पे उसको किस तरह सपोर्ट दी अपने कमेंट से या अपनी इंटरेक्शन से, ये सीइंग दैट मैंने किन किन लोगों के साथ या किन लोगों ने उसके ऊपर किस तरह का रिस्पांस दिया और फिर उसके बाद उस रिस्पांस के बाद मैंने उस कैंपेन को किस तरह आगे लेकर गई. हियर नाउ आई विल गो बैक एंड रेफर टू माई कैंपेन विच वॉज ये खेल है सेहत का, दैट हमने एक पोस्ट करी, उस पोस्ट के बाद हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया. फिर उसी पोस्ट के बाद हम पोस्ट डेवलप करते गए अगले मैच उससे अगले मैच, एंड पीपल स्टार्टेड सेंडिंग एंड टेक्स्ट मैसेजेस दैट आज क्या होगा, आज किस पोस्ट के ऊपर जो है वो होगा, एंड पीपल यूज टू कम एंड सी कि हमने इसको किस तरह एमलगमेट किया है, किस तरह उसको जोड़ा है और किस तरह हमने उस कैंपेन को कैंपेन से कैंपेन बनाई है. अक्सर ऐसा होता है कि एक पोस्ट हिट हो जाती है कैंपेन की, दूसरी पोस्ट नहीं उस तरीके से रिस्पॉन्स कर पाती क्योंकि कैंपेन बिल्डिंग है ये, एक आपने एक सीरीज बनाई होती है वीडियोस की, पोस्ट की, जिप्स की और डिफरेंट बनाई होती है, सो वी डोंट सी कि हाउ आर कस्टमर्स एंड हाउ आर पीपल आर रिएक्टिंग ऑन आर पेजेस. द थर्ड इज टारगेटिंग. सो बेसिकली व्हेनेवर यू स्टार्ट अ बिजनेस और व्हेनेवर यू थ्रो अ प्रोडक्ट इन द मार्केट, sometimes we tend to see that हम अभी भी उन्हीं conventional targets को लेकर अपने mind में रखे हुए होते हैं on digital as well, और वही conventional targets का हम one line goal बना के चल रहे होते हैं और उन्हीं conventional targets को लेकर हम digital marketing भी use कर रहे होते हैं, and then after some time we say that it's not working for us on digital platforms because that we haven't explored our digital targets. Our digital targets might be different from our conventional targets. Our digital target, if our product is very popular in mid-age people through conventional marketing, it might intrigue teenagers and above the mid-age people, the age bracket above the mid-age bracket on digital media. और अक्सर मेरा तो मेरी लर्निंग जो है वो डिजिटल मीडिया की जो है वो सबसे अक्सर मैं जब मैं किसी क्लाइंट के साथ कोई पिच हम कर रहे होते हैं या किसी भी साथ, तो मेरी सबसे बेस्ट लर्निंग उनके साथ शेयर करने को ये होती है कि पाकिस्तान के अंदर नेवर ट्रस्ट फीमेल जेंडर क्योंकि मेल्स ने भी फीमेल लगाया हुआ होता है सैडली, और 18 तो और 18 और अगर फीमेल्स को टारगेट करें तो 18 अक्सर खवातीन 18 साल की होती हैं और 18 साल की ही रह जाती हैं. So, इसमें ये होता है कि यू नीड टू स्मार्टली टारगेट एंड देन फेसबुक विल इवेंचुअली से एंड और एनी अदर मार्केट प्लेटफॉर्म, अदर पे पर क्लिक प्लेटफॉर्म मे बी गूगल और समथिंग दैट के यू नो आपको दिखा दिया आपका रिजल्ट एंड देन आप वो अपने टारगेट अचीव नहीं कर पाते क्योंकि यू हैव नॉट स्मार्टली थॉट एंड आपने बहुत सारी रिकरिंग एड्स नहीं लगाए होते या आपकी प्रैक्टिस नहीं होती और या आपके पास वो विजन नहीं होता या वो टारगेटिंग नहीं होती जिसके थ्रू जो है वो आप रीच कर सकें अपना एक एंड गोल. सो बेसिकली वी नीड टू सी एंड नीड टू फॉलो द ट्रेंड्स ऑफ आर रीजन एंड इफ आई एम पुटिंग इट इन माय रीजन आई विल सी हाउ द ऑडियंस इन रियल रिफ्लेक्ट्स. जैसे हमारे पास खवातीन का है ये कि यू नो दे डोंट वांट टू गो अबव 18 और 16, सो वी कैन नॉट हेल्प दैट. सो इन दैट वे we need to see and smartly target that we should you know target it like above or somewhere in between so that hame har result 18 ka naam mile in females. So yeah, these were the goals of digital marketing. Next we have facts and figures in Pakistan. Here I have quoted Hootsuite did this in 2019 and according to them the total population who's on digital is 202.7 million and then mobile subscriptions are 1.154
154.3 million. The internet users are 44.61 million and active social media users are 37 million and mobile social media users are 36 million. So here, this has helped me a lot. Hootsuite ke upar aur bhi countries ke is tarah ke slide shares pade hain and you should see before targeting any country that kya uski wo penetration hai ya nahi hai. If my product is just on cell phone, like I can use that product on only phone. कोई मेरी सिर्फ app based ही product है, उसका कोई web portal नहीं है, और कोई ऐसा country है जिसके अंदर मैं देखती हूँ कोई facts and figures देखती हूँ जिसके अंदर mobile users हैं ही नहीं इतने, तो फिर वो वहाँ मेरा ad लगाना या वहाँ के लिए targeting करना, it will go in waste eventually, and then I'll end up saying that social media is not working for me, and then I'll end up saying that digital media is not working for me. Also, we need to see how many active social media users are there. Also, we need to see that only internet users. So, only internet users. Mein aksar we don't calculate. We don't calculate Facebook and Instagram and Pinterest and Snapchat users. So, that's why we separate social platforms on the internet. Pe. So, internet pe you can browse your emails and then use Google. Also, active mobile subscriptions like phone, SMS, SIM card users. So that SMS marketing is also eventually getting into that that zone, and it's coming back in. I can see a lot of good responses of SMS marketing during quarantine. We did a great campaign on Sehat Kahani of SMS, so we had a good response on that as well. So is tarike se jo hai I've combined the facts and figures in Pakistan. Is tarah se aap baaki sare countries ke bhi dekh sakte hain, and if you see that my campaign is worldwide, so I'll see all the targeted spots, and according to that I will plug in my investment or my digital investment on the platforms. So these are the Ramsha, I guess you your internet connection is not working properly. We can't hear you. Ramsha, can you check? We can't hear you. So guys, I guess Ramsha ka internet mein koi masla aa gaya hai. I'm reaching out to her. So yes, just give me a few minutes. Ramsha, can you hear us? Some internet interruption. That's fine. That's fine. If it's okay, yeah. So I'll start sharing my screen again. Okay. So yeah. So my screen is here. I hope. Hava, can you see the screen? Yeah. We can. Okay. So yeah. Sorry for the interruption. So Facebook is there.
फेसबुक तो सबको पता ही होगा कि इट शुड बी देयर, हम लोग बहुत इस्तेमाल करना है. आई डोंट नो व्हाट 2020 स्टैटिस्टिक्स वुड बी लाइक. आई थिंक फेसबुक वुड बी एट द टॉप और आफ्टर लाइक इट विल बी नियर समवेयर ऑन द थर्ड पोजिशन और द सेकेंड पोजिशन बिकॉज पीपल आर यूजिंग फेसबुक अलॉट ड्यूरिंग क्वारंटाइन. Also, urdupoint.com, people usually take by their regional languages website for granted. But yes, there is a huge market lying around there, which is urdupoint.com. And I think previously it was Calpoint, or I don't know if it's a different website. I need to research about that. But still, Calpoint, UrduPoint, Hamari Web, all these websites have interactions. And people who own these websites are making money eventually of it as well. And it's a very successful platform. If I've seen there are a lot of startups which are coming up with translating projects and translation projects. Maybe it could help them in some way that if they have this content which can attract the market, which only comes on urdupoint.com or Hamari Web, they can use them effectively for their targeting, for maybe their display ads and other ads. Yes, wikipedia.org, Hamari Web is there. Blogspot.com is also there. This is my understanding that a lot of people would be knowing about Blogspot. But as a blogger, 7 years back, I started my career with Blogspot only. And it's a very nice free medium of putting your thoughts out as a blog or a small website. People have also started, like previously people were using this as a selling platform as well. They used to make their small websites like zero cost websites because it's free. I think there is a paid version, but for that, agar aapko blogspot.com nahi chahiye admin, so you can also use the paid version. So Blogspot is by Google. It's a Google's product. तो वो वेबसाइट इज देयर. तो अगर आपको जो है अपना कोई कोई कुछ लोग हैं जिनको होता है इस तरह का, इन्फ्लुएंसर्स भी सुन रहे होते हैं कभी कभी आपकी टॉक्स, एंड दे वांट टू मेक देयर वेबसाइट, दे वांट टू स्टार्ट देयर इनिशियल प्रेजेंस ऑन वेब, लाइक ऑन द वेब मीडियम, सो दे कैन यूज ब्लॉगस्पॉट. इट्स ऑन द 9th पोजिशन. प्लस 11th पोजिशन वी हैव दराज. वाई नॉट दराज? आई थिंक अभी भी अगर मैं दोबारा इस बात को रिपीट करूँ तो गलत नहीं होगा कि अगर 2020 के स्टैट्स देखे जाएंगे तो उसमें जो है अगर क्वारंटीन और कोविड का जो जमाना होगा उसके अंदर आई थिंक हमारी सारी ऑनलाइन सेलिंग वेबसाइट वुड बी ऑन इन द टॉप 10 चार्ट्स बिकॉज पीपल आर यूजिंग देम. द न्यूज डॉट कॉम डॉट पीके इज देयर, डॉन डॉट कॉम इज देयर, ओएलएक्स इज देयर, एक्सप्रेस पीके इज देयर. सो या, so all these websites are for I will also let in the further in the session I'll let you know guys ki maine in websites ka kyun zikr kiya, kyunki jab hum aage badhenge tools ke upar to hame pata chalega ki inko hum effectively kis tarah istemal kar sakte hain. So these were the stats and facts and figures of 2019. 2020 will eventually come and we'll see ki kis tarike se hamare trends gaye hain, aur I think we will see a major shift in the trends and kafi cheeze jo out of 10 hain wo or 11 12 13 hain, I think they will be in the top 10 position and more, maybe some other shocks will come for us as well ke bahut sare logon ne bahut sari aur websites bhi search kari hongi aur wo top websites hongi. So your top, by the ranking of your websites matter is I will talk about it when we talk about SEO ke kyun ranking matter karti hai. So the third fact and figure I've added is of Facebook, the digital marketing trends. So you can see 36 million were on Facebook, 21% female and 79% male. We have people on Instagram as well. We have people on WhatsApp, on Twitter as well. We have people on Snapchat as well. And we have people on LinkedIn as well. I think LinkedIn is the I don't know why people in Pakistan don't consider LinkedIn as a medium. It's a very effective medium. So I recently had a chance to study at IBA. I was doing my digital marketing diploma from there. And I got to know the importance of LinkedIn from there. Mera pehle LinkedIn jo hai wo bilkul hi matlab I have sidelined the LinkedIn aur main Facebook ko use karti thi zyada kyunki people used to
call me for work and give me work from Facebook and Instagram only. And they used to know me by my name and sometimes my display picture as well on Facebook and Instagram only. But now, after doing that course, I got to know the importance of LinkedIn. LinkedIn पे आपके hashtags भी trend करते हैं, आपकी posts भी बहुत ज़्यादा लोगों को दिखती हैं. You start building connections on LinkedIn as well. और LinkedIn की एक बहुत बहुत अलग तरीके की market है. Sometimes, so here we have pros and cons of every medium. So LinkedIn पे भी मुझे काफी सारे Facebook के अंदर messages की तरह messages आते हैं. But still, we need to, you know, figure out कि कौन सा message हमारे काम का है, कौन सा नहीं है, वो तो हम खुद कर भी सकते हैं. लेकिन LinkedIn का अब ऐसा हो गया है कि if somebody asks me, even when Khawar asks me, I send him my LinkedIn link. So LinkedIn is just like my handy curriculum vitae, my resume. It's a very handy thing. You just give your LinkedIn link. Start building your LinkedIn profile of the company as well. It is very beneficial. I've started doing this for Sehat Kahani and I found it very, very, like people started appreciating our effort because we started appreciating our employees on LinkedIn. We started sharing all their learnings, all their achievements on LinkedIn. So LinkedIn has, we have separated all the accounts accordingly. So Facebook is for live sessions and Facebook related audience. We have put Instagram as an, because we have clinics, we deal with people and everything. So we have put our Instagram for our real presence in a way that you see our pictures there, not the branded posts. Abhi COVID mein we started putting branded posts, but before that we were putting all the real posts. Twitter is for getting connected to the people, like such as we partnered with government. So all the tweets and everything were coming on Twitter. Snapchat we don't use for our healthcare business, but a lot of people who are influencers who have been dealing with clothing brands do have their Snapchat accounts and other brands, so it might be beneficial for them because I can see a female presence there. So we can always map out ki agar meri koi product hai, meri koi product line hai jiski targeting female ko ho sakti hai aur female par hi hai majorly, so I can smartly use Snapchat as a medium. These statistics were for you guys to see how you can do your targeting bit, so that you can see that this percent male are there and this percentage of female are there. Plus to see how effectively you can use your mediums. So I would suggest that after this session, you guys, if you don't have a productive LinkedIn account, start making it. Start getting profiles on like connections there, so that it eventually gives you a response immediately. And I've gotten a huge good response there, and people started knowing me from LinkedIn, and from like they never thought that I was the person behind all these posts and stuff. When I started putting stuff on LinkedIn, they got to know that I'm the person behind all these posts, which comes from various brands. So yeah. So it's there. So let's start with the tools and the techniques. So now here, the first thing I would say is the website, which is most beneficial when you start your digital marketing. So everyone should, I think ab tak bahut zyada logon ne bahut pehle aisa hota tha ki people don't used to have all these sessions aur logon ke paas jo hai na इतनी इंफॉर्मेशन नहीं होती थी डिजिटल के बारे में, लेकिन अब इतने सारे सेशंस होने लगे, इतने सारे शॉर्ट सेमिनार्स, वन डे क्लासेस, शॉर्ट कोर्सेज होने लगे कि लोगों को इम्पोर्टेंस पता चल गई है. बट फॉर दोज हु आई थिंक अभी भी जिनके लिए अंडरस्टैंडिंग नहीं है, आई वुड रिपीट दैट हैविंग योर वेबसाइट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. इतनी इंपॉर्टेंट है जितने आप अपने बिजनेस का नाम रखते हैं. तो आपको पता होगा कि वेबसाइट्स के यूआरएल्स नहीं मिलते, वेबसाइट की जो है ना डोमेन्स नहीं मिलते. And it's very important to have a correct domain, .com domain or .pk domain. और लोगों को बताते बताते भी आप थक जाते हैं कि you know why हुआ ये कि भाई मैंने नाम तो रख लिया था बिजनेस का, डोमेन नहीं खरीदा था, मुझे अपने डोमेन को फैंसी करना पड़ गया क्योंकि डोमेन नहीं मिल रहा था, या मुझे खरीदना पड़ रहा था बहुत महंगा. सो वन एवर यू स्टार्ट थिंकिंग अबाउट योर बिजनेस, इफ यू हैव अ नेम इन माइंड, just have a website, buy a domain and you can use it whenever or wherever you want. So that is the most important thing. Plus website ke sirf website nahi hoti, website ke sath aapne usko website ko ek monitor ya ek uska layout is tarike ka rakhna hota hai
कि वो अपने रिफ्लेक्ट करे आपके बिजनेस को और उसका हर पेज रिफ्लेक्ट करें. सैडली कुछ ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जिनका नाम आप जाते हैं और आप बिल्कुल खो जाते हैं एंड यू गेट लॉस्ट ऑन ऑल दी वेबसाइट्स एंड यू सी कि अब कहाँ जाना कहाँ जाना. देयर आर लॉट मेनी पेजेस और आप जा रहे होते हैं. For me, I just love one-pager websites. You just click and you just go to the drop-down menu. I love one-pager websites. I'm not that person who just flip, like, who love to flip through the pages. So it's like one-pager website. For Sehat Kahani app, I've also got the one-pager website developed. It's so easy that if you want to have a doctor appointment, just click doctor upar ke tab mein, just click doctor appointment, just flip it down. तो होता ही है कि बार बार आपको पेजेस भी स्विच नहीं करने पड़ते और बहुत सारी हैसल्स आप बच जाते हैं. सो इफ नॉट व्हाई नॉट अ वन पेजर वेबसाइट. प्लेस स्मार्ट विद इट. आल्सो हैव आई होप आपको कोई अच्छा वेब डेवलपर भी मिल जाए और वो आपको इतना ज़्यादा चार्ज ना करे फॉर ऑल दिस. बट या ये है कि वेबसाइट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वेबसाइट की वेबसाइट का लोडिंग टाइम, वेबसाइट का बाउंस रेट बहुत मैटर करता है जब आप SEO करते हैं या आप अपनी वेबसाइट की रैंकिंग जो है वो चेक करते हैं. वेबसाइट की रैंकिंग्स और SEO बहुत सारे बिजनेस के लिए अब ज़्यादा से मैटर करने लगी हैं क्योंकि दराज जैसे बिजनेसेस हैं हमारे पास, दराज जैसी वेबसाइट्स हैं, हम लोग उसी उन्हीं बिजनेस के रिकरिंग बिजनेस भी लेकर आ रहे हैं. सच एज दराज के तरीके के और भी मुझे बहुत सारे जो है वो बिजनेस नज़र आ रहे हैं अब ड्यूरिंग क्वारंटाइन एज वेल के यू नो वी कैन मेक आवर वर्चुअल प्रेजेंस ऑफ डिलीवरिंग स्टफ एंड ड्रॉप शिपिंग एज वेल. तो उस तरीके में फिर यही होता है कि यू नीड टू हैव अ वेरी ऑन पॉइंट लोडिंग टाइम ऑफ योर वेबसाइट. योर बाउंस रेट शुड नॉट बी दैट मच. पीपल शुड कम एंड इंटरैक्ट विद योर वेबसाइट. अभी मैं एक एग्जांपल दूंगी एक लोकल बिजनेस की. इट्स एन इलेक्ट्रॉनिक बेस्ड बिजनेस. तो आई वॉन्टेड टू बाय ए इन्वर्टर फॉर अ फैमिली फ्रेंड. तो उनको उन्होंने मुझे कहा आप जाके जरा वेबसाइट पर मुझे चेक करके बताया. इट टुक मी लाइक 10 to 15 minutes टू जस्ट अंडरस्टैंड देयर वेबसाइट. So I was like, okay, fine. और जब मैं उनके फेसबुक पेज पे गई तो 5 to 6 lakh की ऑडियंस थी उनके फेसबुक पेज पे और मैंने बोला कि ओके सही है. इट वॉज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू अंडरस्टैंड दैट वेबसाइट ओनली अ डिजिटल फॉर अ डिजिटल मार्केटर. आई वॉज लाइक ओके. एंड फिर वो एक दिमाग में हिट करना शुरू हो जाता है कि यू नो ये वेबसाइट कैसी है, वेबसाइट कैसी है. और फिर आप एक पेज से दूसरे पेज पे जा रहे हैं और आप एक इन्वर्टर नहीं ढूंढ पा रहे 15 minutes के अंदर. तो दैट वॉज अ कम्प्लीट टर्न ऑफ फॉर एट दैट पॉइंट. प्लस योर मोबाइल ऐप. इफ मुझे बहुत अच्छा लगा. आई ऑल्सो कोट अनदर बिजनेस ओवर हियर, ग्लोबल स्टॉक पीके. क्योंकि सब दुकानें बंद हैं और सब कुछ चीज़ें बंद हैं यहाँ पे और सब जगह सब जगह ही अभी बंद है. जैसे ही मैं उनकी वेबसाइट पे गई, मेरे पास अक्सर ना उनका फेसबुक के ऊपर पॉपअप लिंक आता रहता था मैसेंजर में. वो मुझे जो है वो मैसेजेस करते रहते थे थ्रू द चैटबॉट. मैनी चैट्स का जो एक प्लेटफॉर्म है बहुत अच्छा फेसबुक के अंदर, तो अब थ्रू चैटबॉट वो मुझे कर रहे होते थे मैसेजेस. और वो तो मैं समझती थी पता नहीं कोई ऐसा पेज है और मुझे नहीं इतना अट्रैक्ट करता था. लेकिन जब मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैंने चेक करा कि जाके उनके पेज पर. तो सबसे पहले जब मैं उनकी वेबसाइट पर गई तो एक बड़ा ज़बरदस्त पॉपअप खुला. उसने कहा फॉर फास्टर एक्सपीरियंस यू कैन ऑल्सो डाउनलोड आवर एप्लीकेशन. सो दैट वॉज अ मेजर विन फॉर मी. और कुछ खरीदने से पहले ही मैं बहुत ज़्यादा उसके ऊपर जो है ना आई डोंट नो मुझे बहुत ज़्यादा I got intrigued and then I shopped a lot of stuff from there. So Global Stock PK ke upar mujhe bahut acha laga because they had this website for the faster experience and they're letting everyone know that for the faster experience you can go there. Also AMP ka ek platform hai AMP, you can search for that. Usme hi hota hai ki your website experience become your mobile experience as well. So if you have a business or you have a startup which is thoroughly into an experience, you जैसे अभी एक नई चीज़ आई थी, मैंने देखा था कि 3D animal experience निकाला था Google में. That was about experience. If a startup or a company or a brand or a product is about experience, is about VR or something, भाई आजकल मैं देख रही हूँ कि कुछ interior designing के business भी हैं जिसके अंदर you can this they have this application, you can put a chair into the room and you can see. अगर इस तरीके का कोई बिजनेस है और इस तरीके की कोई चीज है तो उसमें वो दैट AMP वेबसाइट, AMP डेवलप वेबसाइट वुड बी ए मेजर विन. आई एम नॉट श्योर अबाउट द चार्जेस एंड स्टफ बट आई टुक ए सेमिनार लास्ट ईयर फ्रॉम देम एंड आई वाज वेरी इंट्रीग्ड एंड दे हैड अ वेरी गुड एक्सपीरियंस आई थिंक. एंड आई हैव दिस माइंड, मुझे याद है, आई डोंट नो इफ अभी तक TCS वो करा है या नहीं करा, बट TCS हैज स्टार्टेड वर्किंग विद AMP.
ऑल्सो अभी मुझे आई थिंक समा की वेबसाइट पे भी वो एम्प वर्जन मुझे दिखा था, दे हैव दिस एम्प लिंक. तो एम्प इज अ वेरी इट्स अ यूजर फ्रेंडली एक्सपीरियंस. इफ कोई स्टार्टअप है या कोई मैंगो बार्स जैसा ब्लॉग है या कोई ऐसा ब्लॉग है जिसके अंदर आप रीड बहुत अच्छा रीडेबल वर्जन या व्यू देना चाह रहे हैं अपनी एप्लीकेशन के ऊपर, तो दैट दैट वुड बी अ ग्रेट हिट एंड इट वुड बी अ मेजर विन. कि अगर आपकी वेबसाइट और मोबाइल एक्सपीरियंस कनेक्टेड हो एम्प के थ्रू, तो दैट वुड बी माय वन ऑफ द टूल्स व्हिच आई एम रेफरिंग यू गाइस. कि यू कैन सी कि आप एम्प के ऊपर जो है वो जाके आप अपना एक्सपीरियंस कर सकते हैं. Once you've developed the website and you have the mobile app and you just have a website only, you can start doing your search engine optimization. So search engine optimization is about enhancing the functions of the search engine. होता ये है कि जब आप कोई पेज बनाते हैं तो गूगल क्रॉल करता है उसको, गूगल क्रॉलर, एंड देन फिर वो पेजेस आपके आना शुरू हो जाते हैं ऑन द गूगल. अब वो गूगल के फर्स्ट पेज पे है तो बहुत बड़ी बात है, मेजर विन है एक बिजनेस के लिए फर्स्ट पेज पे आ रहा है. सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, तो आई डोंट नो कभी कोई गया भी होगा सेकेंड या थर्ड पेज पे. अगर कोई बिल्कुल ही कुछ नहीं आ रहा फर्स्ट पेज पे तो कभी कोई सेकेंड पे गया होगा. थर्ड फोर्थ को आई डोंट नो कौन है वो लोग जो जाते भी हैं थर्ड या फोर्थ पेज पे. कोई ब्रेनियक्स या कोई कोई होते होंगे, मेरी तरीके के लोग होते होंगे, पता नहीं, कि जो है वो थर्ड फोर्थ पेज पे जाके सर्च करें कि क्या पता कोई अच्छी चीज़ वहाँ मिल जाए. बट ये है कि फॉर योर ऑप्टिमाइजेशन ऑफ योर वेबसाइट the most important thing is the title tag meta descriptions. uske liye mere paas ek bahut acha ek tool tha jo ke jab main I used to work previously for TV1. jab maine first mera website ka experience TV1 mein jab mujhe bitha diya tha kyunki main blogging karti thi to mujhe bitha diya unhone kaha aap hamari website pe blogs dalengi, aur jab maine dekha to unke paas SEO Yoast ka ek option tha. aur kafi dafa aisa hua hai कि विदाउट SEO, मतलब लाइक द कन्वेंशनल SEO वी नो कि बैक लिंक्स बनाने होते हैं और बाकी सारी चीज़ें करनी होती हैं, आपको पीछे से बहुत मेहनत करनी पड़ती है अपनी वेबसाइट को या उस एक पेज को एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को ऊपर लाने के लिए विदाउट द पे ऑप्शन. तो उससे मुझे उसके बिना मैंने काफ़ी दफ़ा ऐसा हुआ है कि मैंने जो है सिर्फ मेटा टेक्स्ट से, टाइटल डिस्क्रिप्शन से और अपने की वर्ड से जो है ना वो फर्स्ट पेज के अंदर गूगल के अंदर उसको रजिस्टर कराया है अपने उस ब्लॉग को या उस पेज को TV1 के. क्योंकि बहुत कंपटीशन होता है वंस यू उस हर इस तरह के बिजनेसेस में जिसमें न्यूज़ इन्वॉल्व होती है. क्योंकि जैसी न्यूज़ आई एंड यू हैव टू पुट इट अप एंड बहुत सारे और लोग भी कर रहे होते हैं, तो फॉर दैट पर्पज यू नीड टू हैव दिस ऑन पॉइंट टाइटल टैग सो दैट लोग कन्फ्यूज ना हो कि क्या है इस ब्लॉग के अंदर या क्या है इस आर्टिकल या इस वेबसाइट के अंदर. ऑल्सो द मेटा डिस्क्रिप्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू आर डूइंग एन SEO. आई हैव लिस्टेड डाउन सम टूल्स ऑन द लेफ्ट साइड एज वेल. यू कैन सी गूगल ट्रेंड्स, ओपन साइट एक्सप्लोरर, गूगल एनालिटिक्स इज ऑल्सो प्ले अ गुड पार्ट, एंड गूगल पेज स्पीड इनसाइट्स, यू कैन चेक द इनसाइट्स एज वेल. सो ऑल दिस ऑल इन ऑल आपके ऑप्टिमाइजेशन के अंदर योर वेबसाइट एक्सपीरियंस काउंट्स. I won't talk about much because search engine optimization I frankly jab se maine PPC start kiya na I've held back on SEO and I've started loving all the instant effects of PPC and spending money on Google so that when you just type and you'll get an ad on the top. और जो है उसकी वजह से जो है मैं सर्च इंजन को काफ़ी जो है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन को अब काफ़ी पीछे करने लगी हूँ. लेकिन ये कि इट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. अगर आपकी कोई वेबसाइट है जिसको आप खुद से मॉनिटर कर रहे हैं या वर्डप्रेस पे वेबसाइट है और प्लगइन लगा सकते हैं, तो यू कैन हैव एन SEO Yoast प्लगइन एंड फॉर ए स्टार्टर यू कैन स्टार्ट पुटिंग अप एंड यूजिंग दैट प्लगइन. इट्स अ वेरी वेरी बेनिफिशियल प्लगइन एंड वंस यू हैव दिस प्लगइन ऑन योर वेबसाइट तो उसमें ये होता है कि आप जो है कीवर्ड्स भी ट्रैक कर सकते हैं, कीवर्ड्स लगा सकते हैं, प्लस आपको वो हर तरीके से बता रहा होता है, इवन ग्रामेटिकली भी आपको बता रहा होता है, वैसे भी बता रहा होता है कि किस लाइन में ज़्यादा कीवर्ड्स, एक दफ़ा ज़्यादा कीवर्ड रिपीट हो गया है. बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि नॉन टेक्निकल लोग भी जो है वो परफेक्ट SEO कर सकते हैं अपने पेज का SEO Yoast प्लगइन से. सो दैट्स इट ऑन द SEO bit. Now pay per click is one of my favorite part.
these days. जब बड़े डिजिटल मार्केटिंग में आप अंदर चले जाते हैं और फिर कोर्सेज वगैरह आप करना शुरू हो जाते हैं और चीजें करना शुरू हो जाते हैं, फिर आपके पास एक आप ऐसे ब्रांड का एसोसिएट हो जाते हैं जो आपको पेपर क्लिक की इजाजत भी दे देते हैं, तो फिर यू गेट इन टू पेपर क्लिक्स. आई कॉल इट पेपर क्लिक की दुनिया, बिकॉज यू गेट वेरी इंस्टेंट बेनिफिट्स एंड यू जस्ट पे फॉर योर क्लिक. एंड आप अक्सर ऐसा होता है कि आई हैव सीन पीपल स्टार्टिंग यू नो बेस्ट प्रोडक्ट्स, बेस्ट toothbrushes, best drawers, best cupboards, and वो पहला ये ad आ रहा होता है और जो पहली चीज है वो वैसे भी लोगों को हिट कर रही होती है और आप जा रहे होते हैं उसके ऊपर क्लिक कर रहे होते हैं. सो पेपर क्लिक इज अ वेरी गुड ऑप्शन. मैं जो इस्तेमाल कर रही हूँ उसके लिए वो गूगल एनालिटिक्स से ही, गूगल एड्स से ही मैं लगा रही होती हूँ, गूगल एडवर्ड से ही लगा रही होती हूँ सारी चीजें. एड्स लगा रहे होते हैं हम गूगल एडवर्ड से. एंड पेपर क्लिक पीपीसी अ मॉडल ऑफ इंटरनेट मार्केटिंग इन विच एडवर्टाइजर्स पे अ फी ईच टाइम ऑन वन ऑफ देयर एड्स एंड व्हेन इट्स क्लिक्ड. सो यू आर ओनली चार्ज व्हेन इट्स क्लिक्ड. सो जब कोई क्लिक करके वेबसाइट पे जाता है, और काफी अच्छा, मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है पेपर क्लिक से ऑन माई न्यूएस्ट वेबसाइट ऑफ सेहत कहानी. तो मैंने जो ऐप की बनाई थी उसके ऊपर मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिला था और रैंकिंग भी काफी जो इम्प्रूव हुई थी, लाइक पीपल यूज टू कम, और क्योंकि एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, वन पेजर एक्सपीरियंस था. तो जब कोई पे करके आता है तो फिर डायरेक्ट आपके ऐप लैंडिंग पेज भी उसके अंदर जो है वो मॉडिफाई कर सकते हैं कि यही लैंडिंग पेज पे जाए. एक आपने कीवर्ड्स डिफाइन कर दिए होते हैं, तो उसके भी बहुत सारे तरीके हैं. जब आप गूगल एड लगाएंगे तो फिर आपको खुद ही गाइड करते जाते हैं. इट्स वेरी इजी, इट्स अ वन गाइड प्लेटफॉर्म. मतलब आपने क्लिक करा, इट आस्क यू आपको ब्रांड अवेयरनेस का एड लगाना है, आपको ऐप इंस्टॉल का एड लगाना है, डिस्प्ले एड लगाने हैं, सर्च इंजन पर एड लगाने हैं, किस तरीके का एड लगाना है. वंस यू स्टार्ट एक्सप्लोरिंग इट, अगर मैं कहती हूँ कि हर बंदे को कभी ना कभी थोड़ा सा एक एक्सपीरियंस लेना चाहिए पेपर क्लिक का भी, सो दैट यू गेट टू नो कि it's a very different experience, and for me it has been always beneficial. App install ke ads mujhe kafi matlab jo hai wo usse mujhe bahut acha response mila hai. Hamesha mujhe nahi lagta tha, main Facebook pe koshish karti thi jab maine start kiya Facebook ke app install ads lagana. Surprisingly mujhe Facebook se itna acha response nahi mila jitna mujhe Google ke upar direct Play Store ke upar app install ads se mila. और बहुत अच्छा, क्योंकि जिसकी कोई एप्लीकेशन बेस्ड मॉड्यूल है, अगर वो थोड़े से भी स्टार्टिंग से खर्च करना चाहते हैं और अपने लोग जो है उसके ऊपर ऑडियंस अपनी वेब ऐप पे बिल्ड करना चाहते हैं, दे कैन ऑलवेज गो फॉर ऐप इंस्टॉल एड्स. एंड व्हेन पीपल डाउनलोड योर एप्लीकेशन यू विल बी चार्ज्ड एंड इट विल बी अकॉर्डिंग टू योर टॉप. हेलो रमशा, कैन आई, या रमशा, जस्ट वांट टू से के सम पीपल आर रेजिंग देयर हैंड्स फॉर क्वेश्चंस. So will you be taking the questions at the end या फिर बीच में? अगर आप जाएं participants में तो some people are raising hands for the questions. So will you be taking the questions at the end या हम बीच में plug in करेंगे questions? जो whatever you feel. Can we do it in the middle? अगर फिर ये हो जाएगा कि अगर उससे relevant होगा तो I can answer. चलें ठीक है. Actually chat is not on. Sajid ने अपना hand raise किया हुआ है. I guess Sajid has a question. So Sajid. I'm unmuting you. You can ask your question. I'm unmuting you right now. Sajid, can you unmute yourself and ask the question? Or you can type in the chat. चलें, let's go on. अभी I guess Sajid is not here, so अगर बीच में आते हैं, so yeah, there is a question. I have a question. जी, please question type कर दें. जिनके question है वो अपने आप को unmute करके और they can ask the question. Now you can unmute yourselves, guys. Assalamualaikum. Abdul Basit baat kar raha hoon. Ji ji, Basit. मैम, मैं पूछना ये चाह रहा था कि आपने जैसे SEM की बात की कि पेपर क्लिक जो है तो वो आपको बेहतर लग रहा है, तो मेरे ख्याल से अगर हम SEO बेहतर करें और स्टिल हम जब टॉप पे रैंक कर रहे हैं तो फिर हमें पैसे देने की क्यों जरूरत है पेपर क्लिक के लिए? वैसे भी हम
वैसे भी तो हम बेहतरीन एसईओ करके टॉप पे रैंक कर सकते हैं, then why should we spend money? Can I answer it or इसका कोई part है इस question का? Sure, you can answer. Okay. So I would say कि so basically SEO एक बहुत long procedure है और ये continuous procedure है. ऐसा नहीं है कि एक दिन मैंने 50 backlinks बनाए या कोई और टेक्निक से या 500 एक दिन में बना लिया और उसके बाद मैं बैठ गई. सो बेसिकली कभी ऐसा होता है कि हम इधर डिजिटल मार्केटिंग के एडवांस टूल्स की दोनों तरीकों से बात करें, एजेंसी पर्सपेक्टिव से भी बात करें, इंडिविजुअल पर्सपेक्टिव से भी बात करें. इफ अ पर्सन इज हाइपर लाइक मी एंड वॉन्ट फॉरन के रिजल्ट, सो आई वुड गो फॉर पेपर क्लिक एंड सी कि मेरी प्रोडक्ट किस तरह पेपर क्लिक के ऊपर सेल कर रही है, ठीक है. लेकिन इफ आई हैव टाइम एंड आई कैन एक्सप्लोर द एसईओ मीडियम एंड आई हैव कॉन्स्ट्रेंट बजट एज वेल, बट आई कैन इन्वेस्ट माई गुड एवरी आवर, आई कैन इन्वेस्ट 2 hours और 3 hours इन डूइंग एसईओ, और आई हैव अ टीम दैट कैन डू एसईओ, व्हाई नॉट देन एसईओ. आई वुड नेवर से दैट पेपर क्लिक इज बेटर देन एसईओ. एसईओ इज ऑब्वियसली एसईओ हैज एंड हैज बीन एंड इट विल सर्वाइव लॉन्गर इन द रन, क्योंकि जाहिर सी बात है फ्री है, आपकी एफर्ट लगती है बट ऑब्वियसली उसके रिजल्ट्स लॉन्ग लास्टिंग रहते हैं और आप रैंक भी कर रहे होते हैं गूगल के अंदर. बट अगर मैं इस तरीके से देखूं कि मेरी जरूरी नहीं है कि मेरा बिजनेस है जिसका यूजेबिलिटी एप्लीकेशन पे है, ठीक है, और वो एप्लीकेशन पे है पर मेरी वेबसाइट भी है, मैं चाह रही हूँ कि मेरी वेबसाइट से लोग मेरी ऐप पे आ जाएं और मैं कस्टमर्स बना लूं, तो वाई नॉट देन पेपर क्लिक एंड सी दैट कि क्या पता मेरी ऑडियंस उस तरह लैंड कर जाए वहां पे. बट अगर मेरी उसी उसके ऊपर ब्लॉग्स हैं या मैं रोज का कंटेंट डाल सकती हूँ या रोज मेरे पास जो है वो एक टीम है या मेरे पास अपने पास खुद एफर्ट करने के लिए कि मैं एसईओ करूँ, क्योंकि एसईओ इज अ वेरी टायरिंग प्रोसीजर. इट इज बेनिफिशियल फॉर अ लॉन्गर टर्म, इट इज बेनिफिशियल ऑब्वियसली, आपके पैसे नहीं खर्च होते. हाँ, आप जाहिर सी बात है कि आप कोई रिसोर्स रख रहे हैं उसके पैसे, बट क्लिक के ऊपर पैसे नहीं है एंड उसके जो है तरीके भी और बहुत सारे हैं. देयर यू पेपर क्लिक का तो एक ही तरीका ना, एड लगाए एंड देन पे आपने पे किया. एसईओ करने के बहुत सारे तरीके, इट्स अ वास्ट सब्जेक्ट. बट इफ समवन हु वांट्स सम इंस्टेंट रिजल्ट्स, व्हाई नॉट टू ट्राई पेपर क्लिक. इट इज अ एडवांस टूल एंड इफ इट्स देयर एंड आई हैव, ट्रस्ट मी, आई हैव गॉटन अ लॉट फ्रॉम पेपर क्लिक एज वेल, सो व्हाई नॉट. हियर व्हेन पावर टोल्ड मी टू have an advanced tool session, so I wanted to incorporate, I wanted people to think about pay-per-click as well in a very different way, that it is beneficial as well. Yeah. Okay, ma'am. इसके अलावा एक और question, just for information. SEO में तो हम जो है तो अब मैं एक topic पे rank करना है तो चले हम blog लिख लेते हैं या एक page को उसके लिए select करके उस keyword को उसके लिए set कर देते हैं, rank कर लेते हैं. पेपर क्लिक में जब हम गूगल के साथ करते हैं, गूगल को हम कितने कीवर्ड्स दे सकते हैं कि इन कीवर्ड्स पे मैं रैंक करूं, अनलिमिटेड या नहीं, कोई लिमिट होती है? सो बेसिकली आपको गूगल साइट पे भी दिखा रहा था, यू हैव, सो देयर इज नो, आई डोंट थिंक सो, आई हैव नेवर एवर सीन कि वो मुझे कोई लिमिट दिखा रहा है. बट ये कि आपके पास साइड में ऑप्शंस भी आ रहे होते हैं और आप दे सकते हैं कितने भी कीवर्ड्स, आप कीवर्ड को शॉर्ट कर सकते हैं, लॉन्ग कर सकते हैं, प्लस आप एक कीवर्ड को रिस्ट्रिक्टेड भी रख सकते हैं. So basically it's charging on your it's charging upon your wish ke agar mujhe koi mujhe long term like long tail keyword mein chahiye, short tail mein chahiye, ya plus mujhe koi ek aisa targeted keyword hi chahiye. Ab jaise mujhe hamesha chahiye hota find a doctor, to main fir usko jo hai na restrict rakhti hu ki find a doctor mein hi aaye, sirf aur is tarah ka nahi hai ki if somebody is asking for a, so मुझे उस पर वो चार्ज ना करेगा. इफ समबडी इज आस्किंग फॉर अ गायनोकोलॉजिस्ट और एन ऑप्टोमोलॉजिस्ट और एनी अदर सर्विस, तो जो है मतलब, सो बेसिकली यू नीड टू हियर, यू कैन कंट्रोल एवरीथिंग ऑन पीपीसी एज वेल. या मैडम, इसमें तो क्लिक फ्रॉड भी बहुत ज्यादा होता है जो हम कहते हैं, तो उसके क्या इलाज होगा? आई कैन नॉट हियर यू, हाउएवर कैन यू मुझे आवाज कम आ रही है, कैन यू सी व्हाट्स द क्वेश्चन? पेपर क्लिक में क्लिक फ्रॉड भी बहुत ज्यादा होता है, तो क्लिक फ्रॉड से किस तरह बचा जाए? सो बेसिकली वो क्लिक फ्रॉड के अंदर फिर यही है कि जो है वो तो फिर हर और भी बहुत सारे मीडियम्स में, अगर हम फेसबुक पे भी देखें तो फिर वहाँ भी बहुत सारे अक्सर हमारे मीडियम में ही हमें जो है वो फ्रॉड किया जा रहा होता है.
और हमारी कभी कभी टारगेटिंग भी नहीं होती, लेकिन ये कि हमें रोज मॉनिटर करना पड़ता है. मैं तो एड्स को डेली मॉनिटर कर रही होती हूँ और मैं एड्स को देख रही होती हूँ, प्लस मैं अपनी कीवर्ड परफॉर्मेंसेस भी देख रही होती हूँ, प्लस मैं पेपर क्लिक का तब ऑप्शन दूंगी जब आप रोज ये मॉनिटर कर सकें कि मेरी उस प्रोडक्ट के ऊपर कितने लोग आए हैं या मेरी उस प्रोडक्ट में मेरी उस सर्विस को इस्तेमाल कितने लोगों ने किया है और कितनी लीड्स मेरी ने इफेक्टिव हुई हैं. इफ दैट इज कि मेरे साथ एक सो बेसिकली जब तक आप ट्राई नहीं करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा. सो अगर आपने ट्राई किया, एक दफा ट्राई किया, दो दफा ट्राई किया और आपका रिस्ट्रिक्टेड कीवर्ड नहीं है और बहुत ओपन है, तो आई थिंक फ्रॉड हमेशा ज्यादा, जो हमने अपनी बाउंड्रीज खुली रख रहे होते हैं तो इस तरीके की चीजें आ रही होती हैं. जब अपनी बाउंड्रीज बहुत रिस्ट्रिक्टेड रख रहे होते हैं ना, तो जो रिस्ट्रिक्टेड लोग होते हैं या जो जिनको उसी चीज की जरूरत पड़ती है ऑन पॉइंट चीज की, तो दे कर दे कम इन एंड देख ले कृपया. एनी अदर क्वेश्चन और शैल वी प्रोग्रेस? पेपर क्लिक के लिए ज्यादा इफेक्टिव फेसबुक एड्स हैं या गूगल एड्स हैं? अब मेरे लिए तो हमेशा मैं बोलती हूँ कि पेपर क्लिक में मैं गूगल पे ही करती हूँ एडवर्ड्स के थ्रू ही. प्लस ये क्या, फेसबुक का एक डिफरेंट मीडियम है. फेसबुक आपको एंगेजमेंट दे रही होती है, इंटरेक्शन दे रही होती है ऑडियंस से. पेपर क्लिक के थ्रू हमेशा मुझे इस तरह हुआ कि अगर मैंने ऐप इंस्टॉल एड लगाया तो मेरे इंस्टॉल्स बढ़े एप्लीकेशन, क्योंकि मेरी प्रोडक्ट जिस तरीके की, डिपेंड्स कि मेरी प्रोडक्ट किस तरीके की है. मतलब इट यू कैन ऑलवेज एक्सप्लोर अदर मीडियम्स एज वेल. I'm not just saying कि हम ads को किसी तरीके से Google पे ही restrict करें, but we need to I think let's wait for Azan. जी जी perfect है, yeah, let's wait for Azan. So yes, also we'll explore about more about Facebook ads and the difference between other tools as well. So Fawar, can we move forward now? Yeah, sure. Please go ahead. Sure. Please. Okay. Because we have 1 hour now, counting on the other hour. Okay. So yeah. So फिर उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं display advertisements. मैं हमेशा Google, जब मैंने अभी last 3 years पहले मुझे एक shock चढ़ा, क्योंकि वो शौक ये था कि मैं एक्सप्लोर करूं गूगल के काफी सारी सर्टिफिकेशंस और मैं देखूं किस तरह जो है गूगल सर्टिफिकेशंस वर्क एंड हाउ कैन यू गेट सर्टिफाइड फ्रॉम गूगल एज वेल. वहां से जब मैंने गूगल के सर्टिफिकेशन कोर्सेज लिए और काफी सारी चीजें मैंने वहीं एक्सप्लोर करनी शुरू की उनके कोर्स मीडियम से, तो मुझे पता चला कि हाउ इफेक्टिव एंड हाउ योर इमेजेस एंड हाउ योर कॉल टू एक्शंस वर्क विद द प्रोडक्ट्स. अगर हम कोई गूगल, क्योंकि डिस्प्ले एडवर्टिजमेंट्स फिर वही पेपर क्लिक से ही हमारे जो हैं वो ज्वाइन जो हैं वो रिफ्लेक्ट करते हैं, प्लस अगर हम डिस्प्ले एडवर्टिजमेंट्स को फेसबुक के ऊपर देखेंगे तो वो जो है वो भी हमारे इसी तरीके से आएंगे. वहाँ भी हमें कॉल टू एक्शन देना पड़ता है. अक्सर मैं देखती हूँ कि लोगों की इमेजेस बहुत ज़बरदस्त होती हैं, बहुत ऑन पॉइंट होती हैं और हर चीज़ जो है वो परफेक्ट होती है, लेकिन उनके कॉल टू एक्शन इस तरीके के नहीं होते या उसकी डिस्क्रिप्शन इस तरीके की नहीं होती कि इट क्रिएट्स कन्फ्यूजन. एंड अ लॉट ऑफ यू वुड एग्री एज वेल कि काफ़ी दफ़ा ऐसा हुआ है कि आपको बहुत चीज़ें अट्रैक्ट करी हैं
लेकिन आप उसकी, क्योंकि उसका कॉल टू एक्शन या उसका लैंडिंग पेज या वो इतना कंफ्यूजिंग था कि दैट यू वेंट टू द प्रोडक्ट एंड यू द प्रोडक्ट इंट्रीग्ड यू और द कैंपेन इंट्रीग्ड यू बट द एडवर्टाइजमेंट इटसेल्फ वाज इनकम्प्लीट और इट वाज कंफ्यूजिंग और समथिंग एल्स हैपेंड टू दैट और मे बी द प्लेसमेंट. अब फेसबुक पे तो अक्सर मैंने देखा है कि कुछ एडवर्टाइजर्स एक बहुत स्मॉल मिस्टेक करते हैं और वो बहुत ऐसी होती है कि उनका एडवर्ट जो है वो बड़ी स्क्रीन पर दिखने में बड़ा जबरदस्त होता है, ठीक है, और वो एडवर्टाइजमेंट हमेशा मुझे जो है ना राइट हैंड साइड पे छोटी स्क्रीन पे दिख रहा होता है और उसके ऊपर मेरी इतनी दफा नहीं नजर पड़ेगी जितनी दफा जो है वो एडवर्टाइजमेंट जो है मैं अपनी फीड पर देखूंगी या मैं उसका वीडियो एडवर्टाइजमेंट अच्छा मुझे लगेगा. इतना वो बैनर मुझे बड़ा दिखना चाहिए, उस बैनर के अंदर ही सारी डिटेल्स लिखी है, वो साइड में मुझे बैनर इतना सा दिख रहा है और उसके अलावा इतने सारे मुझे अलग और एड्स दिख रहे हैं तो मैं उसको ओमिट कर दूंगी. सो विद डिस्प्ले एडवर्टाइजमेंट्स वी नीड टू सी एंड वी नीड टू प्लान इट इन अ वे. व्हेन यू आर प्लानिंग अ कैंपेन और वी आर शेड्यूलिंग अ कैंपेन और वी आर प्लानिंग अ प्रोडक्ट टू लॉन्च और एनीथिंग व्हिच इज बेनिफिशियल ड्यूरिंग क्वारंटीन और एनी अदर वे दैट वी नीड टू सी एंड वी नीड टू यू नो हैव अ डबल चेक दैट वेयर माय प्रोडक्ट विल लैंड. अगर मेरी प्रोडक्ट का एड जो है वो फ्रंट पेज पे या फ्रंट पे जाएगा तो इट्स बेस्ट. अगर मैं कोई पेज को लाइक करने का ऑप्शन दे रही हूँ या मैं कोई एडवर्टाइजमेंट इस तरह का लगा रही हूँ कि लोग मेरे पेज पर आए तो दैट वुड हैव वर्क्ड इन द राइट हैंड साइड कॉर्नर ऑफ द फेसबुक और एनी अदर मीडियम विच वी आर पुटिंग अप आवर एड. इंस्टाग्राम पे तो फिर बेटर होता है कि वो एड आपकी फीड पे ही आ रहा होता है, लेकिन विद फेसबुक मैंने बहुत दफा इस तरह देखा कि डिस्प्ले एडवर्टाइजमेंट्स में लोगों के साथ जो है वो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है. अक्सर लोग बिजनेस मैनेजर से ऐड नहीं लगा रहे होते, मतलब फॉर मी इट इज आई डोंट रिमेम्बर जब से मैंने ऐड लगाना शुरू किया और मैंने जो है वो डिजिटल ऑब्वियसली पढ़ा और सारी चीजों के अंदर आई वेंट इनटू आई डीप इनटू दिस सब्जेक्ट, तब से मुझे नहीं याद कि जो है वो बिजनेस मैनेजर जो है वो जो है मैंने यूज ना किया, मतलब मैंने कभी कोई ऐड जो है डायरेक्ट अपनी वॉल से लगा दिया. आई डोंट रिमेम्बर एनी सिंगल डे. Because business manager of Facebook gives you a lot, like it gives you a lot to expand itself. It gives you advanced settings as well. अक्सर ऐसा होता है लोग business manager से भी ad लगा रहे थे. ये मुझे कुछ अपने जो है कुछ classes और courses में पता चला और लोगों के साथ interaction करते हुए पता चला. मैंने कहा अच्छा चला ad तो लगाया, मैं देख रही थी पीछे से बैठ के और मैंने देखा कि वो जल्दी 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 सारे options click किए तो targeting करी और नीचे जो एडवांस ऑप्शन था जिसके अंदर ये पता चलना था कि मेरा ऐड जाएगा किधर, मेरा ऐड दिखेगा किधर, वो बिल्कुल ओमिट हो गया कहीं पे और जो है लोगों ने ये तक नहीं देखा. ऑल्सो देयर इज एन ऑप्शन, आई नो अलॉट बहुत सारे लोगों को ऑप्शन पता भी होगा, बट अगर किसी को नहीं पता तो ऑप्शन ये भी है कि कब आप अपने लोगों को वाईफाई के थ्रू ऐड दिखाएं और कुछ ऐड जिस तरह की होती, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि अब तो बहुत सारे पैकेजेस निकल आए हैं. जायज ने अपना पैकेज निकाला है, यूफोन ने अपने बहुत सारे ऐसे पैकेजेस निकाले हैं जिसमें फ्री सर्विंग है फेसबुक पे. इवन अगर आप पिक्चर्स भी देखना चाहें तो अभी आजकल तो बड़ा फ्री का हो रहा है तो उसमें दिख रहे हैं आपको एड्स, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि मेरा एड जो है वो बड़ा जबरदस्त है और बहुत लंबी देर का है और उसमें भी प्रोडक्ट को समझना है आपने, और वो एड जो है ना मैंने टारगेटिंग कर ली सब कुछ और मैंने क्लिक वो एक टिक नहीं हटाया जिसके अंदर ये था कि सिर्फ वाईफाई वाले देखें उसको ताकि मेरी लीड्स जनरेट हो सके, मैंने उसको टिक कर दिया जी जो है ना मेरी 3G पर भी देखें. अक्सर ऐसा होता है कि जो 3G नेट पर यूफोन के नेट के ऊपर लोग इतना नहीं अपना ऑब्वियसली अपना डेटा कंज्यूम करना चाहते और वो एड स्किप कर देते हैं और वहां वो मुझे चार्ज तो कर लेता है ऑब्वियसली एड के लिए, क्योंकि देखा तो होता है ना किसी ने क्लिक नहीं किया होता या जनरेट नहीं हुई होती लीड. लेकिन माई पॉइंट इज एवरीवेयर माई पॉइंट एंड माई टिप एंड टूल टू गिव यू टेक्निक टू गिव यू वुड बी टू सी दैट मेरा जो एड है या मेरी प्रोडक्ट है या जो भी मैंने डिस्प्ले लगाया है अगर वो वन क्लिक है तो ठीक है मैं उस स्टिक को नहीं हटाऊंगी कि 3G पर भी लोग जो है वो उसको देख लें, लेकिन अगर मेरा एड बहुत लंबा है और अब मुझे लग रहा है कि लोगों का डेटा कंज्यूम होगा और फिर उस डेटा को कंज्यूम करने के लिए लोग जो है क्लिक करके दूसरी वेबसाइट पर जाना भी पसंद करेंगे, ठीक है डायरेक्ट वेबसाइट टू वेबसाइट ऐड है वो के मतलब फेसबुक टू वेबसाइट ऐड है, तो आई वुड से दैट एक्सप्लोर योर बिजनेस मैनेजर ऑप्शंस ऑन फेसबुक एज वेल सो दैट यू गेट टू नो अ लॉट मोर अबाउट द ऑप्शंस विच आर अवेलेबल. कि अब अक्सर ऐसा होता है कि मुझे नहीं दिखाना इंस्टाग्राम ऑडियंस को तो मैं वहां से वो बंद कर दूंगी. प्लस मार्केट प्लेसेज हैं बहुत सारे ऑप्शन जो पाकिस्तान में अवेलेबल भी नहीं होते और वो टिक हुए हुए होते हैं हमारे पास और हम उसके लिए चार्ज हो रहे होते हैं और हमें पता भी नहीं चलता because we don't know the technique or we don't plan our display advertisements in a way
that that you know they can benefit us in the longer run. Then comes email marketing. I don't know how many of you have explored email marketing platforms. हमने अपने Google से के through या Gmail के Hotmail के through BCC की तो emails करी होती हैं. But हमने email marketing के platforms explore नहीं किए होते. तो email marketing भी digital marketing का बहुत effective tool है. I would say के आजकल का तो मुझे इतना नहीं है कि लोग जाहिर सी बात है सब work from home करें email तो रोज खोलते हैं. But मैंने काफी मेरी understanding email marketing कैसे develop हुई कि मैं एक बंदी के साथ बैठी हुई थी और उसने मुझसे कहा कि रमशा रोज मुझे एक फ्लावर शॉप से एक ईमेल आती थी और जो है वो दुबई की कोई फ्लावर शॉप थी मैंने विजिट किया होगा मैंने अपना नाम लिखवा दिया आई मीन कराची रोज आती थी ईमेल हर रोज आ रही है ईमेल या हर दो दिन बाद या तीन दिन बाद वो फ्लावर शॉप की ईमेल मुझे आती थी और मैं उसको इग्नोर कर देती थी लेकिन मुझे एक दफा ऐसा हुआ कि मुझे किसी को दुबई में ही फ्लावर्स भिजवाने थे और मुझे सबसे पहली जो चीज हिट करी बजाय इसके कि मैं सोशल मीडिया पे कहीं लिखती कि कोई मेरी फ्रेंड है दुबई के अंदर या कोई है जो मुझे पहुंचा सके मैं डायरेक्ट उसी अपनी ईमेल पे गई और मैंने वहीं से ही ऑर्डर प्लेस किया और मैंने जो है ना वो उसी को क्योंकि वो मेरे माइंड में रह गई क्योंकि वो हर हफ्ते या हर एक दिन या हर दो दिन बाद डिपेंड्स के क्योंकि दराज की ईमेल्स मुझे रोज आ रही होती हैं डी मार्ट की दराज की इनकी ईमेल्स मुझे रोज आ रही होती हैं कभी कभी अनोइंग भी होती हैं कभी कभी उनके टैग्स और टेक्स्ट बहुत अच्छे होते हैं तो ये मुझे थोड़ा एक्सपीरियंस करके और एक्सप्लोर करके पता चला के और के ईमेल मार्केटिंग में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है आप अपने टैग्स और अपनी ईमेल की जो हेडर्स होते हैं सब्जेक्ट्स इतने इंटरेस्टिंग बना सकते हैं दैट इट कुड सेल योर प्रोडक्ट इट कुड सेल योर सर्विस एज वेल ऑल्सो यू डोंट टेंड टू रियलाइज दैट आपके कॉन्टैक्ट्स में इस तरीके के लोग होते हैं जिनको जो है आप ईमेल मार्केटिंग के थ्रू रीच कर सकते हैं अभी कुछ एक दो इस तरह के ब्रांड्स मेरे नज़र में आए जिन्होंने लीड जनरेशन के एड्स लगाए हुए थे तो जब हम फेसबुक से लीड जनरेशन एड्स लगाते हैं तो हम लीड्स क्रिएट कर सकते हैं अक्सर लोग का ये सवाल होता है कि हम ईमेल मार्केटिंग कर तो लेकिन हमारे पास ईमेल्स ही नहीं है और हमने कलेक्ट ही नहीं करी तो कलेक्ट अब हम कलेक्ट कहाँ से करें तो एक तो ये होता है कि हमारे पास मेरे जो कस्टमर्स आए हुए होते हैं तो प्लीज़ मेक श्योर दैट यू सेव देयर नंबर्स तो आप अपना कुछ फॉर्म इस तरीके का बनाएं या कुछ इस तरीके का रखें कि अभी भी आई वुड से कि बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो ये सेशन बाद में सुनेंगे और उनको ये हिट करेगा कि हाँ ओ सॉरी मैं ईमेल का टैब तो डालना ही भूल गई थी या मैं भूल गया था बिल्कुल ही और मैंने जब इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करी तो मैंने सिर्फ फ़ोन नंबर की इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करी तो ईमेल इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कभी कोई चीज़ आपको अपनी कोई सर्विस लगानी है तो प्लीज़ लीड जनरेशन का एड एक्सप्लोर करें फेसबुक के ऊपर बहुत सारे लोग लीड जनरेशन का एड एक्सप्लोर नहीं करते फेसबुक पे एंड देन दे डोंट नो the excitement and the connection of the lead generation ad ke aapko wahan se leads bhi milti hain aapko bahut genuine bhi log leads milti hain fake to dekhe phir wahi cheez ho jati hai ki log puchenge ki fake bhi aate hain log to dekhe fake to hum omit hi nahi kar sakte kahin se bhi nahi kar sakte do we have a question okay We have only one question, but I guess we can take it after the session. और questions भी आ जाएंगे, तो we'll take questions end पे. Done. Let's just do it. So वो lead generation के through आप email marketing कर सकते हैं. Email marketing का एक best tool है. मतलब मैं I can totally vouch for that tool is Mailchimp. And आप Mailchimp account बनाएं. आप Mailchimp से landing pages भी बना सकते हैं. Mailchimp is the most useful medium for me. मैं तो Mailchimp भी use करती हूँ. और साल हो गए अरसे हो गए मैंने Mailchimp का नहीं साथ छोड़ा पेड भी है अनपेड भी है 2000 आई थिंक हाँ आई रिमेम्बर कि 2000 आप फ्री में डाल सकते हैं ईमेल्स उसके अंदर और वही एक सहारा होता है ईद ग्रीटिंग्स भेजने का अपनी कूपन्स भेजने का और सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आजकल हम लोग को बहुत बेनिफिशियल इसलिए हो रहा है कि क्योंकि बिलोंग टू हेल्थ केयर सेक्टर तो उसमें ये होता है कि हम उनको इन्फॉर्मेशन भेज रहे होते हैं हाउ टू यूज़ आर एप्लीकेशन एंड अ लॉट मोर थिंग्स ऑल्सो हमें बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज़ हुई कि जब कॉर्पोरेट क्लाइंट्स हम डील कर रहे होते हैं तो कॉर्पोरेट्स में ईमेल वर्क सो अगर किसी का ऐसा बिजनेस है ऐसा स्टार्टअप है जो डायरेक्टली कनेक्टेड विद कॉर्पोरेट्स है तो ईमेल मार्केटिंग इज देयर थिंग दे कैन डू इट एंड दे कैन एक्सप्लोर इट एंड नेवर से नेवर यू कैन यूज एनी टूल और जिस तरह से मैं सोचती हूँ कि मुझे कभी यकीन नहीं था कि ऐप इंस्टॉल्स का एड मेरे इतना अच्छा काम करेगा कि मतलब मैं किसी और ऐड की तरफ जाऊंगी नहीं और मैं ज़्यादातर मैं कोशिश करती हूँ अगर मुझे कोई टारगेट मिलता है या कभी हमें कोई बजट मिलता है हमें कोई चीज़ मिलती है तो मैं उसकी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करती हूँ कि मैं ऐप इंस्टॉल ऐड पे जाऊँ
लेकिन ऐप इंस्टॉल एंड मुझे तभी पता चला जब मैंने उसको एक्सप्लोर किया. हमेशा जरूरी नहीं है कि जाहिर सी बात है सबके बजट कॉन्स्ट्रेंट्स भी होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन अगर एक चीज एक मीडियम ईमेल मार्केटिंग का फ्री में है तो वाई नॉट आप लीड्स जनरेट करें फेसबुक से, और लीड्स अगर आपके क्लाइंट्स हैं कस्टमर्स हैं ऑलरेडी उनको आप भेजना स्टार्ट करें एंड एक्सप्लोर दिस मीडियम एंड आई वुड से यू विल लव इट. एंड इन द एंड समवेयर और द अदर इफ वी गेट कनेक्टेड नेक्स्ट टाइम यू विल से दैट दिस वर्क्ड फॉर अस एज वन. So it has worked for a lot of our thing, a lot of my students and clients as well. Then next up is blogging and influencer marketing. Initially, jab Pakistan mein influencer marketing aayi, maine bhi back in 2012 kuch is tarike ki cheeze explore kari. To bahut kam influencers hote the aur bahut kam marketer influencers hote the. Zyada affiliates ka daur tha. Aksar log beauty brands ke pe affiliates hue hote the. Unke usse aur unse unko products aa rahi hoti thi. और दे यूज टू रिव्यू इट. इनिशियली पाकिस्तान के अंदर ये स्टार्ट हुआ और फिर उसके बाद ये एक कहते हैं ना जंगल में आग की तरह फैल गया उस तरीके से इन्फ्लुएंसिंग और ब्लॉगिंग. मतलब अब हर बंदा ब्लॉगर है, अब हर बंदा इन्फ्लुएंसर है, बट द पॉइंट इज यूजिंग दैट मीडियम इफेक्टिवली. मैंने एक कोर्स चलाया था 2 साल पहले और मेरे हस्बैंड हमेशा मुझे कहते हैं कि वो कोर्स दोबारा क्यों नहीं चला रमशा, तुमने उस टाइम पे तो बहुत अच्छा किया था. मैंने उनको बोला अब वो शायद वो हर कोई बन गया है इन्फ्लुएंसर और अब किसी को ये नहीं जानना कि बेसिक्स क्या हैं ब्लॉगिंग एंड इन्फ्लुएंसिंग की. हर बिजनेस की हर काम की एक एथिक्स होती हैं और हर चीज़ को करने का एक प्रॉपर तरीका होता है एंड इन्फ्लुएंसिंग और इन्फ्लुएंसर्स को यूज़ करने का भी एक प्रॉपर तरीका है. अक्सर मैंने ब्रांड्स को देखा है, अक्सर लोगों को मैंने देखा दे कम एंड टेल अस दैट ये हमारे लिए काम नहीं करा. बट क्यों काम नहीं करा? क्योंकि आपने रिपोर्टिंग नहीं करी और आपने चेक नहीं किया और आपने इन्फ्लुएंसर की बैक एंड चेक नहीं करी. आपने सिर्फ ये देखा कि उसके 35K फॉलोअर्स थे और ये मेरे लिए वर्क करेगा, बट उसकी नीच थी या नहीं थी? आपने उसकी पुरानी 10 पोस्टों पे पीछे जाके देखा था या नहीं देखा था कि क्या उसके पास इतने लाइक्स इतने व्यूज थे या नहीं थे? आपने सिर्फ ये देखा कि उसके इंस्टाग्राम पे ऊपर क्या आ रहा है या उसके फेसबुक पे ऊपर क्या आ रहा है. लोग अक्सर फेसबुक इन्फ्लुएंसर्स को जो है वो बहुत अब नहीं इतना जो है वो इतना इंपॉर्टेंस देते, बट मेरे लिए आज भी फेसबुक पर गए कोई इन्फ्लुएंसर अगर $1-2 भी खर्च कर रहा है तो उसके पास स्टिल वो एंगेजमेंट आ रही होगी. और इंस्टाग्राम पे तो मुझे नहीं पता क्योंकि अक्सर हमारे हैशटैग्स बाहर के लोग भी फॉलो कर रहे होते हैं और अगर मैं ये प्रोडक्ट में भेज ही नहीं सकती यूएसए में तो मेरा फायदा ही नहीं है अगर मेरे पास यूएसए के व्यूज हैं. तो वी नीड टू सिट बैक एंड सी वेन एवर वी आर प्लानिंग अ कैंपेन विद ब्लॉगर्स एंड इन्फ्लुएंसर्स. इट इज अ वेरी इफेक्टिव मीडियम. इट इज वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टिव मीडियम. लोग कहते हैं कि मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स नहीं बढ़ते, ब्रांड्स कहते हैं हमारे फॉलोअर्स नहीं देखते, लेकिन अगर ब्रांड्स इन्फ्लुएंसर्स के साथ कोलैबोरेट करते हैं दे गेट टू हैव इंटरेक्शंस ऑन देयर इंस्टाग्राम. बट वो रेलिवेंट इन्फ्लुएंसर या रेलिवेंट सोर्स से कनेक्ट होंगे तो ही जो है उनको पता उनके रिव्यूज बनना शुरू होंगे. तो इन्फ्लुएंसर मीडियम में और ब्लॉगिंग मीडियम में मैंने ब्लॉगस्पॉट का जिक्र किया था जो कि इधर भी मैंने उसका भी लोगो भी लगाया. तो ब्लॉगस्पॉट अगर आप फ्री में स्टार्ट करना चाह रहे हैं, कोई ऐसा बंदा है जिसका स्टार्टअप भी है एंड he or she is very well versed, can talk, is always reviewing products for their friends and stuff, they can start their influencing platforms and then they can get benefits from them. That medium also ye ki agar hamare koi business hai ya koi startup hai jiske andar startup mein aksar aisa hota hai ki bloggers bahut help kar rahe hote hain, influencers bahut zyada help kar rahe hote hain, so that is also one of the most effective medium to explore. But in that you need to see कि यहाँ पे बहुत fake हो रहा होता है. So you need to sit back or if you have someone in your team who can take time out and map out a list of influencers which could complement your niche and then you can throw a campaign with them. Also WhatsApp and SMS. WhatsApp and SMS की अलग ही एक बिल्कुल एक दुनिया है. Chatbots भी आ गए हैं WhatsApp पे और marketing भी होती है WhatsApp for business भी है. SMS भी हैं तो वो लीड्स जो कि हम फेसबुक से कलेक्ट करेंगे उसके साथ हम उनके नंबर्स भी कलेक्ट करेंगे. व्हाट्सएप पे ये होता है कि अक्सर लोग व्हाट्सएप मार्केटिंग को ब्रॉडकास्ट से कनेक्ट कर देते हैं और अक्सर लोगों की एक बिजनेस मेरी एक फ्रेंड का है इट्स अ सैलॉन बिजनेस और मैं उनसे बोलती हूँ कहती हूँ मैंने ब्रॉडकास्ट पे चला दिया. मैं कहती हूँ ब्रॉडकास्ट का अक्सर लोगों को सेंस ही नहीं है कि ब्रॉडकास्ट में जब तक उसने आपका नंबर सेव नहीं किया होगा उसको मैसेज नहीं जा रहा है. तो ब्रॉडकास्ट का एक अलग ही तरीका है. तो व्हाट्सएप इज नॉट जस्ट अबाउट सेंडिंग अ ब्रॉडकास्ट मैसेज जो कि हम हर ईद पे एक ब्रॉडकास्ट पे जो है ना अपना ईद मुबारक की विश चला देते. इट्स नॉट अबाउट दैट. व्हाट्सएप बिजनेस का एक बिल्कुल अलग मीडियम है. जब आप फेसबुक पे कोई एड लगाते हैं
तो एक व्हाट्सएप का अलग से एक ऐड का प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर आप ट्रैफिक जनरेट कर सकते हैं, या एक मैसेजेस की एक अलग ऐड है जो कि आप लगा सकते हैं जो डायरेक्ट लोगों के व्हाट्सएप पे भी जाएगा, व्हाट्सएप बिजनेस के थ्रू उन्हें दिखेगा. तो फॉर दैट यू नीड टू हैव लीड्स एंड यू कैन जनरेट व्हाट्सएप मैसेजेस. प्लस व्हाट्सएप मैसेजेस के अंदर यू हैव टू सी कि किस तरीके से मेरा मेरी ब्रांड को वो कॉम्प्लीमेंट कर रहा है. अगर मेरी कोई सर्विस है और वो जो है उसके ऊपर लोग आ सकते हैं ड्यूरिंग दिस, आपको लगता है कि वो व्हाट्सएप उसके मेरे पास काफी सारे नंबर्स हैं जो कि ऑथेंटिक हैं और दे कैन वर्क ऑन दैट, यू कैन ऑलवेज हैव इन्वेस्ट इन योर व्हाट्सएप मार्केटिंग. एंड SMS मार्केटिंग हैज वर्कड अ लॉट इन दिस सीजन, आई डोंट नो हाउ, बट यस अक्सर लोग कहते थे कि SMS मार्केटिंग जो है वो हमारे लिए इफेक्टिव नहीं है. तो डिजिटल के थ्रू भी अक्सर लोग जो है वो सॉफ्टवेयर के थ्रू कर रहे होते हैं SMS मार्केटिंग, लेकिन ये कि ऑन पॉइंट हर चीज का एक एक मकसद है. जब भी हम कोई ऐड बना रहे होते हैं तो वो कितना इफेक्टिव है, कितना छोटा है, कितना क्रिस्प है, कितना क्या लैंडिंग पेज उसके अंदर हमने लगाया हुआ है. अब सपोज मेरी वेबसाइट है जिसके अंदर 15 पेज है, अब उन 15 पेज पर अलग अलग प्रोडक्ट्स हैं और मैंने अपने व्हाट्सएप पे लोगों को उस पूरी वेबसाइट का URL दे दिया. अब लोग जाएंगे मेरी वेबसाइट पे, कंफ्यूज हो जाएंगे, हार्डली 30 सेकंड बाद बंदा बोर हो जाएगा, उसके बाद वो वापस आ जाएगा और कहेगा मुझे इसकी प्रोडक्ट लेनी, और फिर हम व्हाट्सएप मार्केटिंग को उसका पूरा ब्लेम दे देंगे. तो व्हाट्सएप मार्केटिंग हमारे लिए नहीं चली. सो फॉर अस वी नीड टू फिगर इट आउट कि अगर मैंने एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे लगाया तो उसका लैंडिंग पेज पर्टिकुलर प्रोडक्ट का हो और वही प्रोडक्ट के ऊपर लोग जाएं और वहीं से ही लोग क्लिक करें और वहीं पे ही लोग जो हैं वो बहुत सारे जो है उनके लिए बहुत सारे ऑप्शंस नहीं खोलें एकदम. अगर मुझे एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट सेल करनी है और अभी इसके ही मेरे पास ऑर्डर्स हैं या मेरा पर्टिकुलर सर्विस ही मेरी अभी इस सीजन के अंदर वर्केबल है तो उसके अंदर हम इस्तेमाल कर सकते हैं. प्लस लाइव ब्रॉडकास्ट, अल्हम्दुलिल्लाह आई वुड से दैट इट इज लोगों के लिए जो है वो ये भी एक तरीके की लाइव ब्रॉडकास्ट ही जो भी हम कर रहे हैं और इट वर्क्स अ लॉट इन द बिजनेस. अक्सर ऐसा होता है कि लोगों के फेसबुक कम्युनिटीज होती हैं और वो कम्युनिटीज इतना नहीं चल पा रही होती क्योंकि लोगों को अंडरस्टैंडिंग नहीं होती. लोग दे नीड टू सी अ फेस बिहाइंड द प्रोडक्ट एज वेल समटाइम्स. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट मेरी प्रोडक्ट बहुत अच्छी है, सब कुछ बहुत अच्छा है, फिर भी कुछ सेल नहीं हो रहा है. मेरी सर्विस बहुत अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन वो चीज सेल नहीं हो रही क्योंकि शायद मैंने उसको कभी आसान अल्फाज में समझाने की कोशिश नहीं करी. और आसान अल्फाज में समझाना और उस ब्रॉडकास्ट को दिखाना या उस मैसेज को क्रॉस करना ऑडियंस से एक लाइव में जितना इफेक्टिव होता है वो किसी और तरीके से नहीं हो सकता. तो दैट ब्रॉडकास्ट कैन बी डन ऑन जूम, फेसबुक इज द बेस्ट मीडियम टू डू लाइव ब्रॉडकास्ट. इतनी जबरदस्त उसकी कोई रीच है. आप हैपनिंग नाउ का हैशटैग लगा दें, फेसबुक लाइव का हैशटैग लगा दें, इट कम्स देयर. फेसबुक ने तो वॉच का एक अलग ही ऑप्शन बना दिया. तो वीडियो कॉन्टेंट लाइव ब्रॉडकास्ट वर्क सो वेल दैट इट इंस्टेंटली गिव्स ए मैसेज एंड पीपल कैन इंस्टेंटली कनेक्ट विद यू. सो दिस टूल इज वन ऑफ द बेस्ट टूल्स. आई वुड से दैट फेसबुक हैव अक्सर ऐसा होता है कि मैंने कभी कभी लोगों को ये देखा है कि लाइव में बहुत ज्यादा भी चीजें हो रही हैं फेसबुक के ऊपर, ग्रुप्स के ऊपर लोग फ्रॉड भी कर रहे हैं और काफी सारी चीजें कर रहे हैं, प्रोडक्ट सेल करने की कोशिश करें. अच्छा बुरा हर बिजनेस में होता है, बट वी नीड टू इफेक्टिवली सी कि मैंने किधर अपनी प्रोडक्ट को डाला है. अब अगर मेरी प्रोडक्ट एक बहुत नीच प्रोडक्ट है जिसका बायर की मंथली इनकम ही 50,000 रुपए होनी चाहिए, अब उसको मैंने कराची बाय एंड सेल और पता नहीं कौन कौन से ग्रुप पे ब्रॉडकास्ट को अपनी शेयर कर दिया, या मैं वहां लाइव जाके चली गई और मैंने अपनी वहां सेल करने की कोशिश शुरू कर दी और फिर मैंने देखा कि सारे फ्रॉड लोग आ रहे हैं और कॉमेंट्स कर रहे हैं और अजीब अजीब तरीके के कॉमेंट्स आ रहे हैं, तो दैट इज माई ओन मिस्टेक दैट आई हैव सेलेक्टेड द रॉन्ग प्लेटफॉर्म. प्लस ये कि ब्रॉडकास्ट से पहले हमेशा जिस तरह मेरा आप लोगों ने देखा होगा कि एक अनाउंसमेंट थी कि यू नो एक अनाउंस कि हम इस तरह लाइव जाएंगे, हम जूम पे लाइव जा रहे हैं, ये लिंक है आपको ज्वाइन करना है. तो ऑलवेज हैव योर बैक एंड लिंक्स एंड एवरीथिंग बिफोर द लाइव ब्रॉडकास्ट. ऑल्सो शेयर इट. मैं तो हमेशा इस तरह करती हूँ कि मैं जो लाइव ब्रॉडकास्ट होती है हमेशा अपने पेज से उसको पे सेव कर लेती हूँ, उसको फिर मैं यूट्यूब पे भी डालती हूँ एंड देन फिर उस लाइव ब्रॉडकास्ट को जो है ना आई शेयर इट विद अदर पीपल एज वेल YouTube के मीडियम के थ्रू एंड देन उसकी वीडियो रिकॉर्ड करके उसके पीछे एंड कार्ड स्टार्ट कार्ड लगा के उसको YouTube पे भी मार्केट करते हैं आफ्टर द फेसबुक. तो फेसबुक ने आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं लाइव ब्रॉडकास्ट के. Zoom पे भी आप रिकॉर्डिंग शेयर करके YouTube पे चला सकते हैं. तो ऑल दीज प्लेटफॉर्म्स आर इंटरकनेक्टेड, तो उन सबको आप इफेक्टिवली यूज करना सीखें. लाइव ब्रॉडकास्ट की रीच बहुत ज्यादा होती है, डिपेंड्स के फिर आपने थोड़े से उसके अंदर पेड एडवर्टीजमेंट अगर कर दी
तो और अच्छी रीच हो जाएगी और आपका मैसेज बहुत अच्छा और अक्रॉस हो जाएगा. प्लस आपको पता चलेगा लाइव रिव्यूज आ रहे होंगे. अभी मैंने एक सेशन किया था जिसका पहला सेशन इतना अच्छा नहीं गया था, तो मुझे नहीं समझ में आया था कि वो सेशन क्यों नहीं अच्छा गया. जब हमने उसका लाइव सेशन किया तो लोगों के कॉमेंट्स आना एक्चुअली शुरू हो गए, और फिर मुझे पता चला अब हम उसका नेक्स्ट सेशन रिवाइज करेंगे इंशाल्लाह, कि वो लोगों को इंट्रीग ही नहीं कर रहा, अब लोग उसमें इंटरेस्ट ही नहीं ले रहे. जब लाइव में लोग उसका इंटरेस्ट नहीं ले रहे और लोगों की लाइव इंटरेक्शन हुई और लोगों ने लाइव में कमेंट करना चाहा और वो ब्रॉडकास्ट मैंने की, और वो चीज कभी कभी अक्सर ऐसा होता है एक्सपोर्ट लेफ्ट ओवर एक पेज है उसका, आप एक ब्रॉडकास्ट देख रहे होते हैं, वो एक मैसेज चला देते हैं, समटाइम्स दे गो लाइव ऑन देयर पेज एज वेल, सो यू गेट टू सी दी प्रोडक्ट, यू कैन वर्चुअली फील द प्रोडक्ट एंड देन इट गिव्स ए बेनिफिट टू दी ब्रांड एज वेल एंड दी. Plus local search. I don't know how many of you have registered their business on Google. It is very important and it is very effective. अगर आपका कोई physical presence है या आपका कोई business है जिसकी physical presence related है, कोई आ सकता है office, obviously क्योंकि अब हर कहीं ना कहीं तो बंदा बैठा हुआ है ना. If it's an NIC or it's an other incubation or you have a small workspace as well. But the Google search plays a very important role that people also search for your business and then they have this authenticity. So always, मेरे साथ एक बहुत अच्छी learning हुई थी 3 years back जब मैंने Google business को explore करने की कोशिश करी, तो मेरी एक friend थी, उनके business के लोग ना बार बार location change कर देते थे. एक सलोन है बहुत अच्छा है और सारी चीजें हैं, तो उनके कंपेटिटर्स पता नहीं ऐसा होता था कि कंपेटिटर्स जाके एडिट कर देते थे. फिर बाद में जब मैंने बड़ी रिसर्च की तो मुझे पता चला फेसबुक बिजनेस पे रजिस्टर कर ले देन यू हैव दिस कमांड एंड देन नन कैन एडिट योर थिंग, और वो जो है ना बड़ा अच्छा हुआ. और उसके बाद लोग जो है सर्च एक पर्टिकुलर एक बिजनेस एक ऑथेंटिक एक प्लेटफॉर्म के ऊपर रजिस्टर हो गए, तो फेसबुक गूगल गिव्स यू दिस ऑप्शन टू रजिस्टर योर बिजनेस. प्लस ये कि फिर आपका बिजनेस जो है वो हर तरीके से हर सर्च में रजिस्टर हो जाता है, तो लोकल सर्च का ऑप्शन जो है आप अपनी सर्चेस को जो है गूगल पे भी लगा सकते हैं, और काफी सारी चीजें जो है वो आप गूगल के थ्रू प्लग इन कर सकते हैं. गूगल फॉर बिजनेस इज अ वेरी इफेक्टिव मीडियम, सो इफ योर बिजनेस इज नॉट रजिस्टर्ड देयर डू रजिस्टर इट इफ इट हैज अ फिजिकल प्रेजेंस. ऑल्सो अभी मुझे कल ही एक स्टडी पता चली, आई विल सेंड द लिंक टू कावर एंड इफ कावर कैन गिव इट टू अदर पीपल एज वेल, के ऑनलाइन बिजनेस के लिए भी फेसबुक ने अपनी सर्च बना ली है और अमेरिका में उसका पायलट पीरियड चल रहा है, तो लेट्स जस्ट सी कि किस तरह चल सकता है. क्योंकि अगर कोई वर्चुअल हेल्थ केयर क्लिनिक है, वर्चुअल कोई बिजनेस है, जिस तरह से हमारे एक वर्चुअल सेटअप है, तो उसको बहुत अच्छी तरीके से हेल्प कर सकते हैं हम लोग जो है वो सर्च के ऑप्शन में, तो उसमें फिर एसईओ भी करना नहीं पड़ेगा, आपका वो सर्च का ऑप्शन जो है वहीं पर आ जाएगा, तो लोकल सर्च हेल्प्स दैट. नाउ कम वी आर कमिंग बैक टू द टारगेटिंग एंड रीटारगेटिंग. सो हमने टारगेटिंग की शुरू में काफ़ी सारी बात करी थी, तो टारगेटिंग itself it's very helpful and beneficial. One beforehand hum koi campaign banate hain to hum pehle idea generate karte hain, brainstorming karte hain, to brainstorming ka hi targeting ko part banana chahiye hai. Aur retargeting hum kis tarah karenge, so basically facebook ka pixel tool hai, to usse aap retargeting bahut achhi tarah kar sakte hain. Pixels laga le apni website ko, to aksar logon ne kabhi explore bhi nahi kiya hota. Facebook pe pixel tool hai, aap apni website ke upar usko laga sakte hain. उससे ये है कि यू गेट दी उससे आपको एक अपनी बाउंस बैक ऑडियंस भी बना सकते हैं, आप इफेक्टिव ऑडियंस भी बना सकते हैं, रिटर्निंग ऑडियंस भी बना सकते हैं. आप ये चेक कर सकते हैं कितने लोगों ने आपके फेसबुक के थ्रू आपकी वेबसाइट पर लैंड किया, तो आप रीटारगेटिंग वहां से भी कर सकते हैं. अक्सर आपने वो एक ऑप्शन देखा होगा, आप किसी वेबसाइट पर गए और आप चेकआउट करना भूल गए, या चेकआउट नहीं किया आपने किसी भी वजह से, या इंटरनेट कनेक्शन लॉस हो गया, फिर आपने जब दोबारा खुला तो पेज ही चला गया था फेसबुक से, तो होता ही है कि फिर आपको वो कंपनी एड दिखाती है कि यू फॉरगॉट टू चेक आउट. तो दैट इज थ्रू पिक्सेल्स एंड रीटारगेटिंग. सो वी रीटारगेटेड यू एंड वी ट्रैक्ड यू फ्रॉम योर बिहेवियर ऑन द वेबसाइट दैट यू कम टू आर इतने आप हाफ वे थ्रू हो गए थे हमारी प्रोडक्ट खरीदने के एंड देन इट वॉज लॉस्ट समवेयर. तो वी गिव यू अ वेरी इंटरेस्टिंग डील. समटाइम्स कुछ ब्रांड्स डील्स भी निकालते हैं इस तरीके की कि यू इफ यू चेक आउट राइट नाउ यू गेट अ 20% ऑफ, यू गेट फ्री डिलीवरी और समथिंग, तो वो उनकी सिर्फ रीटारगेटेड कस्टमर्स के लिए होती है. सो हेयर इन दैट अक्सर ऐसा होता है कि जब भी हम कोई सेशन के बारे में बात कर रहे होते हैं, किसी सेशन में हम डिलीवर कर रहे होते हैं, तो लोग अक्सर टारगेटिंग के बारे में इतनी थरली बात नहीं करते, क्योंकि फिर टारगेटिंग किस तरीके से करें, क्या करें. मैंने कोर्स भी लिया, उसके अंदर भी मुझे कुछ तरीके की कोई ऐसी नहीं हुई, तो चीज़ नहीं समझ में आई, तो मैंने फिर अपने ही एक्सपीरियंस से हमेशा सीखा
कि अगर मेरी कोई प्रोडक्ट है तो उसका मैं एबीसी ही, मेरा यूजर कौन है, उसका एज ब्रैकेट क्या है, वो किधर लाइक करेगा, प्लस वो उसका उसके इंटरेस्ट्स क्या होंगे, प्लस उसके इंटरेस्ट से रिलेटेड इंटरेस्ट्स क्या होंगे, उसके फ्रेंड्स के इंटरेस्ट्स क्या होंगे. अगर मेरी कोई बर्थडे कार्ड मैं सेल कर रही हूँ तो अब फेसबुक आपको बड़ा अच्छा ऑप्शन देता है कि पीपल हु हैव देयर बर्थडेज नेक्स्ट मंथ और दिस मंथ और फ्रेंड्स हु हैव देयर बर्थडेज दिस मंथ. सो वी नीड टू स्मार्टली टारगेट. अक्सर मैंने देखा है कि जब भी कभी मैंने, अब तो खैर फ्रीलांस खत्म ही हो गया है बिल्कुल, बस फुल टाइम जॉब है, जब फ्रीलांस में करती थी तो अक्सर मुझे लोगों की टारगेटिंग्स देखने को मिलती थी और मैं तो सालों से 5,000 रुपए खर्च कर रही हूँ क्या मुझे सुनने को मिलता था, और मुझे कभी कुछ रिजल्ट नहीं मिला. तो मजे की बात यह कि टारगेटिंग इतनी वीक हुई हुई होती थी कि 18-32 जेंडर फीमेल मेल या ऑल, एंड देन उसके बाद एक दो चीजें टारगेट करी, उसके बाद जी खत्म, और फिर उसके बाद 5,000 रुपए उसने खर्च कर दिए और हमें कोई ऑर्डर भी नहीं मिला या हमारी सर्विस के बारे में बात भी नहीं हुई. सो बेसिकली वी नीड टू सिट बैक व्हेन वी सी अ प्रोडक्ट, वी नीड टू लिटरली मैप आउट. मतलब मैंने एक बड़ा अच्छा सेशन अटेंड किया था, वाज अ 7-day क्लास, उसके अंदर उन्होंने मुझे बताया था कि जिस तरह पेपर कॉपी लेकर आप टारगेटिंग करते ना, इसी तरह पेपर कॉपी लें, अपने प्रोडक्ट की टारगेटिंग करें, लोकेशन मैप आउट करें, उस लोकेशन के थ्रू फेसबुक या गूगल या कहीं भी आप एड लगाएं, तो पेपर पे बैठ के रिसर्च करके सारा काम करें कि ये होगा तो ये आएगी ऑडियंस, मैं इतने बजे चेक करूंगी, जहां मुझे ये ऑडियंस रिस्पॉन्स करना शुरू करेगी मैं इसको यहाँ से बढ़ा दूंगी, यहाँ मैं इतने पैसे कम कर दूंगी. तो ये सब टारगेटिंग का एक पार्ट है. अगर मेरी ये प्रोडक्ट मैं सिंध में सेल ही नहीं कर सकती, बिल्कुल नहीं कर सकती, तो फिर मैं इंटरेस्ट में सिंध नहीं लगाऊँ ना, मतलब why would I have सिंध, फिर मैं उसके अलावा कहीं और टारगेटिंग करूँ. सो बेसिकली वी नीड टू सी के किधर कौन सी ऑडियंस किस तरह फिट होती है, प्लस डेमोग्राफ, सबसे पहले स्टार्ट करें एज ब्रैकेट से, पहले तो लोकेशन टारगेट करें. लोकेशन में भी काफी सारे ऑप्शंस हैं. फेसबुक ने पीपल हु लिव इन पाकिस्तान, पीपल इन पाकिस्तान. अब पीपल इन पाकिस्तान में अक्सर ऐसा हो जाता है कि लोग पाकिस्तान करते छोड़ देते हैं और वो रहे अमेरिका में रहे होते हैं और पाकिस्तान भूल जाते हैं करना, वो पाकिस्तान में ही काउंट हो रहा होता है. और अक्सर अभी मेरे एक मेरी फ्रेंड है, उससे मुझे कहा हमसे मेरा एड रिव्यू कर देना, और जब मैंने एड रिव्यू किया तो टारगेटिंग कराची की थी, सब आउट ऑफ कराची के लोग आए हुए थे, क्योंकि उन्होंने फिर मैं उसको चेक करके मैंने उसको ऑप्शन बताया, मैंने डबल चेक पीपल हु लिव इन पाकिस्तान फॉर दिस. तो फिर उसके बाद जो है आपने हु लिव इन कराची फॉर दिस, एंड देन फिर आप लोकेशन टारगेट करें. फिर लोकेशन टारगेटिंग के बाद आप एज ब्रैकेट टारगेट करें, वही मैंने आपको फीमेल का थोड़ा सा बताया, थोड़ी सी स्मार्टली यहाँ आपको ये थोड़ा सा इस्तेमाल करना होता है, एंड देन यू हैव टू सी के यू नो ये कितने एज ब्रैकेट में फिट आएगा मेरे. फिर आपने एज को एक दफ़ा एक बैरियर में सेट कर लिया. फिर आपने ये देखा है कि देखिए फेसबुक आपको 69th की ऑडियंस भी दे रहा है, 69th की एज तक की ऑडियंस भी दे रहा है, आपको प्लस ऑडियंस भी दे रहा है, 50 की भी ऑडियंस दे रहा है. अब एक मेरा गैजेट है जो कि जो सिर्फ शायद किसी टीनेजर को ही समझ में आएगा, और अगर उसके अब्बू देख भी लेंगे तो आई थिंक वो उसको नहीं दिलाएंगे, क्योंकि वो एक हमारे गैजेट्स का एक होता है ना, आंखें खराब हो जाएंगी, बच्चा डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा. अब देना दिलवाना मैंने सिर्फ टीनेजर को ही है. तो टारगेटिंग फिर मैं इसी तरीके से करूँ, उसी बैरियर में रहकर करूँ कि मुझे वो बंदा मिल जाए या उस अंडरस्टैंडिंग का बंदा मिल जाए. तो एज की टारगेटिंग हो गई, फिर उसके बाद आपकी इंटरेस्ट्स की टारगेटिंग आ गई, फिर बिहेवियर्स की टारगेटिंग आ गई. फिर उसके बाद जो है अक्सर वॉइस सर्चेस भी फेसबुक पर बड़ी चल रही हैं. तो अगर मैंने मैंने कोरोना वायरस की अपनी एक जो है ना कोरोना वायरस के नाम से जो है ना मैंने अपनी एक टारगेटिंग बनाई हुई है, तो उसके अंदर ये होता है कि मैंने वायरसेस के ना कफ फ्लू स्नीज, क्योंकि यू नेवर नो वन यू वॉइस सर्च कैन पिक ऑल दीज वर्ड्स. तो इस तरीके से भी टारगेटिंग हुई भी होती है, एंड यू कैन टारगेट एंड री टारगेटिंग का तो मैंने बताया कि यू कैन डू इट थ्रू पिक्सल्स एज वेल, एंड यू कैन सी कि किसने क्या बिहेवियर किया है आपकी वेबसाइट पे. फिर वही जो फर्स्ट पार्ट था कि वेबसाइट इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज वाई वो वेबसाइट इज वेरी इंपॉर्टेंट, सो दैट यू इट इज ईजी फॉर यू टू री टारगेट पीपल, एंड यू कैन सी कि किसने क्या बिहेवियर किया था. अगर किसी ने मेरी शॉप से पिलो खरीदा है और मेरे पास पिलो कवर भी है, तो वाई नॉट मैं उसको फिर ईमेल मार्केटिंग के थ्रू जो है वो पिलो कवर भी दिखाऊं अपने. सो देयर आर डिफरेंट मैकेनिज्म्स एंड वेरियस मीडियम्स. एड्स के लिए आई वर्क फॉर टू मीडियम्स. मैं फेसबुक से व्हाट्सएप भी कनेक्ट कर सकती हूँ, मैं फेसबुक से इंस्टा भी कनेक्ट कर सकती हूँ, एंड गूगल इज देयर. आप यूट्यूब कर सकते हैं डिस्प्ले एड्स, सर्च इंजन एड्स एंड डिफरेंट एड्स. AdWords से आप अपना AdWords अकाउंट जरूर बनाएं, लाजमी बनाएं, सो दैट यू गूगल एड्स का अकाउंट लाजमी बनाएं, सो दैट कभी ना कभी कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई एड की डिफरेंट जरूरत पड़ जाती है. प्लस अगर आप एड ना भी लगाएं,
आप सिर्फ जाके गूगल के एड की, आज अगर आपने कभी अभी तक आपने नहीं किया था तो आप गूगल एड की एक्सपीरियंस चेक करें कि वो किस तरीके से आपको एक्सपीरियंस दे रहा होता है. यूट्यूब पे आप ट्रेंडिंग वीडियोस पर अपना एड लगा सकते हैं. आई वॉज शॉक्ड जब मैंने जो है वो मेरे पास तुम हो की लास्ट एपिसोड आई थी, उसे थोड़े घंटे पहले मैंने एड स्केड्यूल करके अपना लगाया था और गूगल ने मेरा एड यूट्यूब पे एड दिखाया था उसके ऊपर. और चार्ज तो ऑब्वियसली यू चार्ज अकॉर्डिंगली, बट ये कि अगर मेरी ऑडियंस है ही वो जो वो चीज़ पसंद करती है, उसका बिहेवियर इस तरीके का है, तो वाई नॉट आई कैन टारगेट इट थ्रू दी गूगल एड्स. प्लस फेसबुक के एड्स तो अब तो मेरे ख्याल से हर एक को पता ही है, लेकिन फेसबुक पे भी बहुत अलग अलग तरीके के एड्स आ गए हैं. लीड जनरेशन एड्स को भी आप इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं. मैसेजेस का एड्स है, कन्वर्जन के एड्स हैं, वेब ट्रैफिक के एड्स हैं, तो आप वो लगा सकते हैं. प्लस इफेक्टिवली लगाएं, थोड़ा सा कैप पहले कम रखें, फिर देखें ये एड अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो उसका कैप भी बढ़ा दें, पैसों का बजट भी बढ़ा दें और टाइमिंग्स भी बढ़ा दें, फिर उसके उसको अकॉर्डिंगली लेकर चलें. मैसेजेस एड्स, अगर कोई सब कोई चीज़ आपने प्रोडक्ट सेल करनी है तो उसके लिए मैसेजेस एड बहुत अच्छे काम करते हैं, डू ट्राई दैट. फिर प्लानर की बात आ जाती है और स्केड्यूलर की बात आ जाती है. तो अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि हम प्लान किधर करें और पोस्ट स्केड्यूल कहाँ करें. तो अनपेड एक मीडियम है, जो है एक अनपेड मीडियम है, उसका नाम है अनपेड मीडियम से बहुत सारे हैं, लेकिन एक पेड एंड अनपेड मीडियम है इन अ वे के हूटसूट आपको एक ऑप्शन दे देता है. फ्री में भी आप कुछ एक लिमिट अकाउंट्स की आप वो बना सकते हैं, लेकिन हूटसूट इज वन ऑफ द बेस्ट मीडियम्स जिसके अंदर आप अपनी पोस्ट्स प्लान कर सकते हैं. अब जैसे क्वारंटीन का टाइम आया था, अक्सर ऐसा होता है कि हमारे डिज़ाइनर के साथ इश्यूज हो जाते हैं, कॉन्टेंट राइटर के साथ इश्यूज हो जाते हैं, तो हमारे एक पूरा एक प्लानर बना हुआ हो डिजिटल मीडिया का, एक पूरी कैंपेन कंस्ट्रक्ट हुई हुई हो, हर तरीके से जो है ना वो आप कंस्ट्रक्शन आपकी पूरी प्रॉपर कंस्ट्रक्शन हुई हुई हो हर चीज़ की, तो आप प्लान करके हूटसूट पे आप एक महीने तक का भी कॉन्टेंट डाल सकते हैं. प्लस ये आपको कीवर्ड ट्रैकिंग भी देता है, प्लस आपको ये टारगेटिंग की ऑप्शंस भी देता है किस एरिया से ज़्यादा आपके आए, तो इसके अंदर बहुत अच्छी अच्छी इंसाइट्स हैं. तो डू एक्सप्लोर हूटसूट फॉर योर प्लानर्स एंड इट इज़ वन ऑफ द गुड मीडियम्स. और ऐसे इंटरकनेक्टेड मीडियम आप ट्विटर भी कनेक्ट कर सकते हैं, आप सारी जगह एक साथ इससे कनेक्ट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम भी इससे कनेक्ट कर सकते हैं, तो एक पोस्ट है वो हर मीडियम पे एक ही टाइम पे चली जाएगी, तो वो भी इससे अच्छा हो सकता है वंस यू हैव अ प्लानर. ऑल्सो लेट्स टॉक आउट विजिबिलिटी. तो विजिबिलिटी में यह है कि मैं कौन कौन से मीडियम पे आऊँ. अक्सर लोगों का सवाल होता है कि कौन कौन से मीडियम मेरे लिए अच्छा चलेगा. तो वी हैव इंस्टाग्राम, वी हैव फेसबुक, वी हैव यूट्यूब, स्नैपचैट है, ट्विटर है, टम्बलर है, पिंट्रस्ट है. पिंट्रस्ट को लोग बहुत ज़्यादा वो करते हैं, अंडर एस्टिमेट करते हैं, लेकिन पिंट्रस्ट इज़ ऑल्सो वेरी गुड मीडियम. अगर आपका कोई क्राफ्टिंग बेस्ड बिजनेस है, कोई एक्सपीरियंस बेस्ड बिजनेस है, फोटोग्राफी है, तो पिंट्रस्ट यू कैन यूज़, वहाँ आप डाल सकते हैं, वहाँ से लोग देखते हैं. यूट्यूब तो है ही है, मतलब अगर आपका यूट्यूब चैनल नहीं भी है तो भी आप यूट्यूब पर ऐड दिखा सकते हैं, आप बना लें अपना एक फॉर द सो यू कैन यूज़ एडवर्ड्स. स्नैपचैट मैंने फिर वही बोला कि जब हम बैक जाएंगे तो हम देखेंगे कि ट्रेंड्स किस तरह फॉलो कर रहे हैं, तो आप अपने अपने एरिया के अपने ज्योग्राफिक के हूट सूट के ही, मैंने जो आपको स्लाइड शेयर का एक रेफरेंस दिया था, वहाँ से जाके आप चेक करें एंड यू कैन सी के यू नो किस तरह चलेगा और किस तरह आप देख सकते हैं कि यू नो कौन सा मीडियम कितना इफेक्टिव है मेरे लिए. एंड आई थिंक दैट्स अबाउट इट. यू कैन फाइंड मी ऑन ट्विटर, यू कैन फाइंड मी ऑन फेसबुक, आई एम देयर ऑन इंस्टाग्राम एज वेल एंड लिंक्डइन. एंड या however we can take questions if we have questions. Thank you very much Ramcha for this very amazing session. I'm opening the floor for questions. A question mere paas chat mein aaya tha pehle se, I'll just yes, assalamu alaikum ma'am, I'm using Google Ads for my mobile app promotion. Initially I'm targeting worldwide and a budget of 550 PKR per day with CPA 5 PKR. Still I get limited by budget every next day and they ask me to increase my budget. Please help me through this. So basically hota ye ki main to maine jab bhi app install ads kiye na to maine apna budget thoda sa badha ke hi diya hai taki ye bar bar ka mera ad band na ho aur mujhe bar bar jo hai na usko revise na karna pade. तो थोड़ा सा बजट ऐड बढ़ा के दें और प्लस अगर आपके पास एक रिस्ट्रिक्टेड बजट है तो आप यू कीप ऑन मॉनिटरिंग योर ऐड. सो यू कैन ऑलवेज पॉज एंड इनेबल योर ऐड. वंस यू सी योर ऐड परफॉर्मिंग वेल यू कैन ऑब्वियसली कैप कर दे कम. लेकिन ये कि मैंने हमेशा जिस तरह का लगाए थे तो
1500 भी अगर आप लगा दें तो वो आपके ही अंडर कंट्रोल में रहता है. Once you give them a bit, अच्छा एक दिखाएंगे कि you can spend more, so then you can get effective results on that as well. So बार बार के लिए एक ही दफा में आप थोड़ा सा कैप बढ़ा के कर दें जो आपका बजट है, और जो है ताकि बार बार आपको YouTube या वो सॉरी गूगल आपको बार बार अलर्ट्स ना दे कि आप अपना टारगेट बढ़ाएं. ये तो आपके ही हाथ के अंदर है ना कि आप कितने दिन में कितना खर्च करना चाहते हैं. अगर आप नहीं इतना ज्यादा खर्च करना चाहते हैं तो जस्ट स्टॉप इट. परफेक्ट. So, Ramsha, before we go forward, we have a request from our digital team. They're asking if you can switch off the slide share and everyone can switch on their camera so that they can take photos for the digital media. So, okay. If you can switch off the slide share. And everyone, if you can please switch on your cameras so that we can take photos for our digital media. Anyhow, any other question? मैंने आप लोगों को unmute किया हुआ, so you guys can unmute yourself if you have a question, or you can ask a question from Ramsha directly. Hello. जी जी. Assalam alaikum ma'am. जी जी, Assalam alaikum. मैम मेरा क्वेश्चन है कि हम लोग के दो सेशन हुए हैं मार्केटिंग मतलब डिजिटल मार्केटिंग रिलेटेड, एक बेसिक और एक आपका, लेकिन दोनों में हम लोग ने टिकटॉक का नाम नहीं सुना. मीन एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है पाकिस्तान में, यंग जनरेशन यूज करते हैं स्पेशली अगर हम लोग का जो स्टार्टअप है वो एजुकेशन रिलेटेड है. ठीक है, तो जितनी यंग जनरेशन है और लोकलाइज कंटेंट है उस पर, और बेसिकली हम लोग टारगेट भी कर सकते हैं, इजीली भी है, और ज्यादातर लोग हम हमेशा ये कहते हैं कि वेयर डू कंटेंट लोग ज्यादा देखते हैं, लेकिन कोई भी मतलब मेंटोर या मतलब आप लोगों में किसी ने मतलब टिकटॉक के बारे में क्विज करनी है क्या, किस तरह हम लोग उसको यूज कर सकते हैं, किस तरह लोकली हम लोग वीडियोज बना सकते हैं, कितना एंगेजिंग कंटेंट है उसमें. ओके, आई वुड दैट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन एंड आई एम ग्लैड दैट यू आस्क दिस क्वेश्चन. सो बेसिकली टिकटॉक का जो है ना यूजेज बहुत डिफरेंट है डिफरेंट मार्केट के लिए. और अभी तो आई थिंक इनिशियली जब कोई भी प्रोडक्ट आती है ना, जब इनिशियली इंस्टाग्राम भी आते तो लोगों को उसको उस तरह इस्तेमाल करना नहीं आता जिस तरह इंस्टाग्राम को इस्तेमाल किया जा सकता है, और अब इस्तेमाल किया जाता है. तो जब कभी भी हम डिजिटल मार्केटिंग के बारे में बात करें, क्योंकि हमारे पास टाइम कॉन्स्ट्रेंट बहुत होता है, और जब टाइम कॉन्स्ट्रेंट होता है तो आप वही इफेक्टिव टूल्स बताते हैं लोगों को जो लोगों के लिए ऑन पॉइंट हो, इफेक्टिव हो, लोग इस्तेमाल करें, फौरन उससे वैल्यू या वैल्यू ऐड कर सकें अपने बिजनेस के अंदर या अपने काम के अंदर. टिकटॉक का ये है कि देखें, जब शुरू में जिस तरह मैंने बात करी कि आप ट्रेंड को फॉलो करें, अगर मेरा कोई ट्रेंड है इस तरीके का जिसका जो टिकटॉक के ऊपर बहुत अच्छा चल सकता है, तो वाई नॉट यू एक्सप्लोर योर ट्रेंड थ्रू टिकटॉक मीडियम. जब मैंने इन्फ्लुएंसर्स की बात करी तो इन्फ्लुएंसर्स के अंदर आपके टिकटॉक इन्फ्लुएंसर्स भी आ जाते हैं आजकल. तो जब आप टिकटॉक इन्फ्लुएंसर्स को देखते हैं तो टिकटॉक इन्फ्लुएंसर्स इटसेल्फ वो चीज अपनी इंस्टाग्राम पर भी डाल रहे होते हैं और इंस्टाग्राम से ऑडियंस जनरेट कर रहे होते हैं. तो नाउ देयर यू कैन इफेक्टिवली सी के कौन सी प्रोडक्ट या कौन सा कॉन्टेंट या मेरी कौन सी कैंपेन उस इंस्टाग्राम या ट्विटर या फिर टिकटॉक फॉलोअर या टिकटॉक इन्फ्लुएंसर के प्लेटफॉर्म से मार्केट हो सकती है. अगर मैं ब्यूटी प्रोडक्ट की बात करूं या अगर मैं क्लोदिंग लाइन की बात करूं तो ऑब्वियसली या कोई ऐसा रिकॉर्ड लेबल है जो कि पाकिस्तान के अंदर फ्लरिश होना चाहता है आना चाहता है वो इस्तेमाल कर सकता है इनको. लेकिन अगर मैं सिर्फ एक मोस्ट इफेक्टिव मीडियम्स की अभी हम यहाँ पे बात करें तो आई थिंक अभी भी हमें बहुत टाइम लगेगा टिकटॉक को अंडरस्टैंड करने में और टिकटॉक वाले मीडियम को इफेक्टिवली यूज करने में. जी हमारे पास कस्टमर पोटेंशियल कस्टमर है वो आ जाते हैं. ठीक है, हमारे पास एक दफा आ गया फॉर एग्जाम्पल उनके मोबाइल नंबर या कोई भी, अब हम उनके साथ व्हाट्सएप पे एंगेज होना चाहते हैं तो उनके रिलेटेड मतलब जो इंगेजमेंट है वो टाइमिंग नहीं होता मतलब कस्टमर के साथ पहले दो तीन कन्वर्सेशन जो बहुत मेरे ख्याल में बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं. वंस अगर वो उसी टाइम कन्विंस नहीं होता तो मतलब वो फिर हम लोग उस वो उसमें रिटारगेटिंग में चला जाते हैं. हम लोग बार बार उनको व्हाट्सएप पे मैसेजेस वगैरह या एसएमएस करते हैं इस तरीके से,
तो एक तो डिजिटल मार्केटिंग में मुझे एक ये चीज तो समझ आएगी कि मतलब ठीक है, हम लोग अपने पोटेंशियल कस्टमर को अपनी वैल्यू या टारगेटिंग एड वगैरह किस तरीके से दिखाएंगे, अब वो इशू नहीं है। मतलब हम लोग टारगेट कर सकते हैं, हमारे पास विजिटर वैल्यू पे एड्स पे आ जाते हैं, लेकिन उनको कन्वर्ट करना फ्रॉम पोटेंशियल कस्टमर टू कस्टमर, ये इस दरमियान में जो चीज है ये इसमें हमें मतलब थोड़ा टाइम लगता है या इशू लगते हैं, इशू आते हैं, और वो भी व्हाट्सएप की फॉर एग्जांपल हमारे पास उनके नंबर भी आ गए। आई थिंक दिस इज अनदर वेरी गुड क्वेश्चन व्हिच यू हैव थ्रोन। इसका एक बड़ा जबरदस्त मीडियम है, मेनी चैट्स का एक मीडियम है। मेनी चैट्स के थ्रू आप एक पूरा अपना एक वर्चुअल क्या कहते हैं, एक पूरी एक वर्चुअल कॉन्वर्सेशन क्रिएट कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप खुद भी ना, आपकी एफर्ट भी नहीं लग रही होती, आप पूरे एक चैटबॉट को ट्रेन कर रहे होते हैं एक तरीके से कि वो पूरी वेबसाइट की तरह आपके काम कर रहा होता है। एंड देन उसके बाद अगर आपने एक चीज उसकी एक चीज समझ में नहीं आई, बंदा बैक जाके, तो आपको बार बार कुछ उसके ऊपर उसको अपने कस्टमर को बार बार रीएंगेज करने की जरूरत नहीं पड़ती, वो चैटबॉट ही आपके कस्टमर को रीएंगेज कर रहा होता है और वही इंगेज कर करके कर कुछ ना कुछ वो सेल करके ही आगे भेज देता है। अक्सर ऐसा होता है कि बताने में कभी मुझसे गलती हो जाए या आपसे टाइप करने में गलती हो जाती है अक्सर कि आप 150 की जगह 250 अपने डिलीवरी चार्जेस लिख देते हैं, लेकिन अगर आप ये सोचें कि एक चैटबॉट को आपने ट्रेन किया, चैटबॉट को आपने बताया हुआ है कि जी 150 ही है, तो वो जीरो भी एक आगे पीछे नहीं हो सकता। सो वहां आप कस्टमर को कुछ ना कुछ सेल करके निकल रहे होते हैं। तो इफ अगर आपका कोई इस तरीके का मीडियम, प्लस काउंसलिंग मीडियम्स भी कुछ इस तरीके के हैं जो कि कोई सर्विसेज बेच सर्विसेज सेल करते हैं, वो भी मेनी चैट्स का ऑप्शन यूज करके चैटबॉट को ट्रेन कर सकते हैं इटसेल्फ कि अगर कोई पर्टिकुलर क्वेश्चंस आ रहे हैं या मेरी कोई ऐसी चीज है जिसके अंदर एक मेरी जीन्स का ब्रांड है, इसमें चार डिफरेंट तरीके की जीन्स हैं, तो पहले वो इस तरीके का पूछेगा सर विच फैब्रिक वुड यू लाइक, तो फिर इस तरीके से जब कॉन्वर्सेशन बनती जाएंगी ना, तो बंदा कुछ ना कुछ वहां से आपके प्लेटफॉर्म से लेकर ही जाएगा। जी थैंक यू। जी एनी अदर क्वेश्चन? Saramsha, I guess we are done with the questions. Thank you. Thank you very much for joining us, and we'll be in touch inshallah for future sessions as well. Aur agar is session mein bhi hum log will be sharing this on our social media wagaira, the recorded session. तो उस पे डू कीप इन टच, अगर लोगों के क्वेश्चंस आते हैं एंड कमेंट्स वगैरह, तो वी विल बी लुकिंग फॉरवर्ड टू योर रिप्लाइज। थैंक यू वेरी मच। और सिंस वी डोंट हैव एनी अदर क्वेश्चन, तो आई एम गोना क्लोज द मीटिंग। थैंक यू वेरी मच एवरीवन, थैंक यू फॉर जॉइनिंग। थैंक यू। थैंक यू।